हेलो, गुड इवनिंग। गुड डॉक्टर संतोष, गुड इवनिंग। यस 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 इवनिंग प्लीज। सर। गुड इवनिंग, वेरी यस गुड सर। इवनिंग। शैल वी स्टार्ट सर? हेलो हेलो। या राजेश, एवरीबॉडी हैज ज्वाइंड और येट टू ज्वाइन। हेलो। सम पीपल आर स्टिल जॉइनिंग सर। इट इज सो ऑलरेडी 6:10। इट इज ऑलरेडी या इट्स ओके, वी कैन वेट फॉर 2-3 मिनट्स मोर। सो जस्ट ओके गिव सर। देम सम टाइम। इट्स अ बिग सेशन, टुडे सेशन इज अ बिग सेशन, सो एंड वन ऑफ द इम्पोर्टेंट सेशन, सो दैट दे शुड नॉट मिस दिस सेशन। सो वी विल वेट फॉर 2 मिनट्स मोर। गुड इवनिंग डॉक्टर संतोष। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग सर, हाउ आर यू? फाइन फाइन। So I think after 1 or 2 minutes, let us start. It's already 10 minutes past. Yes. Sure. People will keep joining. Yes, surely. I could see here, Doctor. Tide sir, how are you? Hello. Yes. See, just for everybody's information, Tide sir was in government of Maharashtra in key position, secretary level, and he had headed many position in education and different departments. So I have requested him to join today this session, okay? And just see, today's session is on Tide sir. This is on agricultural project management, and Dr. Santosh Santosh Tavre is a scientist and a industrialist. He's owning 4 industries in agriculture field. He's a businessman, and he is guiding our EDP participants how to enter into agriculture sector in business. Particularly, we are explaining a lot of business concept during these sessions. And you are being educational head in various many years. So definitely, we need your guidance and support to take this our initiative to next levels. Thank you, sir. Yeah. You can start now, I think. Okay, no problem. Yeah, just 1 minute. Hope everybody is able to see the screen. Yeah. Okay, yes, sir. Fine. Yes, sir. Okay. Fine. So, good evening all. Once again, good evening. And it's a good evening. Very good evening. Good evening to all intern expert team as well as all the participants and the emerging entrepreneurs. So, we are meeting with a gap of 1 day. So, day before yesterday. I was there with you. So today we are discussing on different topic. So whenever we start, when we decide to start a project, so we should have some conceptualization about the project. We should have some idea. We should have ready. We should be ready with some of the documents, some of the papers, some process flow and everything. So today's session is about all these things. So how we should plan a project. How we should prepare the documentation, how we should prepare the project feasibility and rest of the things. So we are going to discuss about all these things today. So let us start one by one.
So it's a usual disclaimer of the intern expert. It's a copyright presentation. So guys, good evening all, and again coming to introduce myself. So I'm Dr. Santosh, and I'm holding four projects for four or five different companies. And just Gavi sir briefed me in short. So I are already, this intern expert team has given my introduction day before yesterday. So let us go to the presentation. So today's presentation is a big session. So it will be I will take close to 2 hours today. So little bit few peoples will get bored about commercial terminology, some technical terminologies and all. But whenever you should have any difficulty, you just get back to us or try to clarify those details immediately after the presentation. So guys, today we are going to discuss about the agriculture project management. So it's a general topic of project management, but specifically since we are working with the agriculture, so we decided to have a concept idea about agriculture project management. This is the first thing. Then the second is how I have decided, or how we planned the project, how we decided to proceed with project, how we have drafted the strategy, and now what are the things, what are the strategies, and how we are managing each and every our project. So this is all about the practical things which I have tried to put here in the theoretical way, and I will try my level best to explain you about each and everything. So how we should draft the policies, how we should proceed with the project management skills and all. So this is applicable not only for agriculture. I have decided the topic since it's a agriculture EDP session. That means 2 days back agriculture EDP started, so that I have decided to focus it on the agriculture. But the project management, the topic is for everyone, whosoever want to become the entrepreneur or whosoever is into the business. So he can try to implement this strategy. He can when he plan to set up his own business, his own project, his own entrepreneurship, so he can plan the strategies according to this project management skill, so that will give him a clear cut idea about the pros and cons, about the sustainability of the project, and about the management skills of the project. So this will give you clear cut idea about each and everything. So guys, I'll proceed for the presentation. So during our today's presentation, I will take more time, but our focus areas are only three focus areas. So throughout this project management in agriculture, I would like to discuss you about the introduction to the project management. So this will give you clear cut basic idea about the project, what is the project, what is the management, and how we should plan the management and all. So it, the first 7-8 slides will be give you that will give you introduction to the project management. Then the next part is of commercial aspects. So commercial and financial feasibility of the project, how we should work out the commercial and financial feasibility, what are the key factors where we should concentrate, where we should draft the policies, where we should focus on during working and all. So second main important topic is commercial and financial feasibility of the project. And the third one is project control techniques. So this is one of the important factor. Project control technique means once we will establish the project, how to control that project, because the project where we are working, so it's a multi-locality project. So once you entered into any of the project, either the project will be based on one location or two locations or more than two locations, that we call it as a multi-locality project. So how we have to take the control over such type of project, what should be our strategy, and how strategically we should plan to control the manpower, control the expense, and other things, many other things. So today I will brief you about all these three major aspects of the project management skills, in particular to the agriculture. So these aspects are also applicable for each and every project.
even though the project is related to the oil and gas or any other civil construction or any other things, not only the agriculture, but any other part, any other things, any other project. So these key points are applicable for all the project, all the businesses. So let us proceed with one by one. So introduction to the project management. So initially, I would like to brief you about what is the project. So basic definition of the project. So how we should define a project. So project is an endeavor taken to create a unique product or services with a defined end and commercial goal or the commercial output. ये project क्या होता है भाई? जब हम project के बारे में बात करते हैं, जब हम business के बारे में बात करते हैं, ठीक है, हम सब लोग सोचते हैं कि भाई मुझे business करना है, मुझे कुछ project खड़ा करना है, मुझे कुछ project open करना है, run करना है, कोई business open करना है, कुछ कुछ business करना है. तो business क्या होता है या project क्या होता है? Project is an endeavor undertaken to create a unique product. ये business क्या होता है? ये business एक ऐसा concept या ऐसा कुछ idea होता है, जो हम idea या जो concept हम कुछ unique product, कुछ product बनाने के लिए या कुछ service देने के लिए हम सोचते हैं, हम implement करते हैं, हम implement करना सोचते हैं, decide करते हैं, with a definite end and commercial goals or the output. और इसका अल्टीमेटली एंड प्रोडक्ट क्या होगा? कोई भी बिजनेस है, कोई भी प्रोजेक्ट है, उसका एंड प्रोडक्ट क्या होगा? हम किस लिए काम करेंगे? उसका एंड प्रोडक्ट ये होगा कि इट शुड हैव कमर्शियल गोल. अपने को कुछ उसका फाइनेंशियल ये चाहिए, फाइनेंशियल आउटपुट चाहिए, कमर्शियल आउटपुट चाहिए, राइट? तो कमर्शियल आउटपुट मिलने के लिए या कुछ पैसा मिलाने के लिए जो प्रोजेक्ट, जो बिजनेस खड़ा किया जाता है विथ अ प्लान थिंग, विथ अ स्ट्रेटेजिक प्लानिंग, तो उसे हम प्रोजेक्ट कहेंगे. कोई भी हमको मुझे लगा भाई ये सो एंड सो बिजनेस खड़ा करना है, आज डिसाइड किया, कल खड़ा किया, उसे प्लान प्रोजेक्ट नहीं बोलेंगे. व्हाट इज द प्लान प्रोजेक्ट? तो प्रोजेक्ट इज अ डिफाइंड एंडेवर. इट्स अ डिफाइंड एंडेवर व्हिच वी आर गोइंग टू अंडरटेक टू क्रिएट अ यूनिक प्रोडक्ट. जो कोई प्रोडक्ट बनाना है, कोई सर्विस देना है, कुछ Either it's a finished product or unfinished product, जो bulk में supply करते, but कुछ ना कुछ अपना decided goal है product बनाने का या कुछ service देने का, और उसका ultimate aim क्या है, ultimate goal क्या है कि भाई उसमें से दो पैसा मिलना चाहिए. So that is called a project. And what is the project management? Project management बोले तो क्या है? Project management is a methodological approach to planning and guiding project processes from start to finish. जैसे मैंने पहले बताया कि project management जिसे हम प्लांड प्रोजेक्ट बोलते हैं. व्हाट इज द प्रोजेक्ट मैनेजमेंट? व्हाट इज द प्लांड प्रोजेक्ट? प्रोजेक्ट मैनेजमेंट इज अ मेथोडोलॉजिकल अप्रोच, इट्स अ साइंटिफिक अप्रोच, इट्स अ डॉक्यूमेंट्री अप्रोच, जिसके के ऊपर आपका प्लानिंग, स्ट्रेटजी, सब कुछ आपने डिसाइड किया हुआ है. इट्स अ मेथोडोलॉजिकल. ऑल प्रोजेक्ट और ऑल प्रोजेक्ट स्ट्रेटजी, दे हैव सम मेथोडोलॉजी, दे हैव सम फ्लो चार्ट. सो प्रोजेक्ट मैनेजमेंट इज अ मेथोडोलॉजिकल अप्रोच to planning and guiding project process from start to end. इसमें क्या हो जाएगा? project management में हमको कोई methodology use कर, कोई methodological approach use कर, कोई scientific approach use कर, अपने को planning, उसका plan बनाना है, लोगों को या system को guide करना है, and besides this, ये system guidance के बाद अपने को उसका start to end, यानी start to finish, उसका जो project है या उसका जो product production line है, उसको हमें guiding for project from process from start to finish, उसका जो process है, वो process को अपने को शुरू से, beginning से लेकर, शुरू से लेकर अपने को last तक, end तक अपने को guide करना है, according to the plan strategy, according to the flow chart, according to the SOP. So every project should have some flow chart, every project should have some strategy, every project should have some SOP, that is standard operating process. So ये project management होता है, जो कि अपने system के अनुसार चलता है. ये project management अगर हम, if we are planning any of the project with the system, with the management, with the strategy, जैसे मैंने बताया कि project management is a methodology approach to planning and guiding project processes
फ्रॉम स्टार्ट टू फिनिश, अगर ये मेथोडोलॉजी, ये प्लानिंग, ये डेफिनेशन अगर हमने प्लान करके, ये डेफिनेशन दिमाग में रख के अगर हमने कोई बिजनेस शुरू किया ना, तो आपका बिजनेस आपके ऊपर या इंडिविजुअल के ऊपर डिपेंड नहीं रहेगा. देन दैट विल बिकम अ सिस्टम बेस्ड, दैट विल बिकम अ स्ट्रेटजिक बिजनेस, दैट विल बिकम अ स्ट्रेटजिक प्रोजेक्ट. आप यहाँ पर है, आपके लोकेशन पे है या नहीं, इट डजंट मैटर, उसका कोई इम्पैक्ट नहीं आएगा. तो ये सब प्रोजेक्ट मैनेजमेंट इसे बोलेंगे हम, कि जो प्रोजेक्ट जो सिस्टम से चलता है, आपका वहां पर फिजिकल रहना जरूरी ही नहीं है. सो यू हैव टू डिसाइड, यू हैव टू प्लान अ स्ट्रेटजी, यू हैव टू डिसाइड अ स्ट्रेटजी, यू हैव टू डिसाइड एसओपी और फ्लो चार्ट फॉर मैनेजिंग द प्रोजेक्ट, फॉर मैनेजिंग द प्रोसेस, फॉर मैनेजिंग यूर प्रोडक्शन, फॉर मैनेजिंग यूर डे टू डे वर्क. सो दैट इज कॉल्ड द प्रोजेक्ट मैनेजमेंट, राइट. So now we will discuss one by one. So coming to the first point, the project management in agriculture, that is introduction to the project management. So introduction to the project management में हम क्या सीखेंगे या हमें क्या focus करना है, हम जो सीखने जा रहे हैं या हमें जो focus करना है, दो things are the basics of project management. Project management के basics क्या होते भाई, right? ये तो हमें पता चलना चाहिए कि व्हाट व्हिच आर द बेसिक थिंग्स ड्यूरिंग प्रोजेक्ट मैनेजमेंट. प्रोजेक्ट मैनेजमेंट करते समय हमने बेसिक कौन सी चीजों के ऊपर ध्यान देना चाहिए. हम जो दूसरा पॉइंट हम जो सीखेंगे, हम जो डिस्कस करेंगे, दैट इज द प्रोजेक्ट लाइफ साइकिल एंड इट्स क्लासिफिकेशन. प्रोजेक्ट का लाइफ साइकिल कैसे चलता है, कैसे चलना चाहिए, कैसे प्लान करना चाहिए और उसका क्लासिफिकेशन. प्रोजेक्ट का जो लाइफ साइकिल है, प्रोजेक्ट का जो टेन्योर है या वन साइकिल जो होता है, तो उसमें क्लासिफिकेशन किस तरह से करना चाहिए उसके बारे में हम बात करेंगे. प्रोजेक्ट क्लासिफिकेशन के बारे में, तो प्रोजेक्ट क्लासिफिकेशन में फिर उसके बहुत सारे एस्पेक्ट्स है, वो भी डिस्कस करेंगे हम. देन प्रोजेक्ट मैनेजमेंट एंड प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्रोसेस एंड प्रोजेक्ट. तो हमें प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्रोसेस कैसे डिसाइड करना चाहिए. So what are the methodologies? How strategically we should manage a process of a project? And how we should go for the projections? How we should plan the projections? Then selections and technical feasibility. So selection of a technical feasibility. वो जो project है, जो हम plan कर रहे हैं, जो हमने decide किया है, जो हमारे दिमाग में है, उसका technical feasibility कैसे workout कर सकते हैं या कैसे वर्कआउट करना चाहिए, तो इसके बारे में हम बात करेंगे. तो जो अपना जो दूसरा पार्ट है या जो दूसरा मेजर ऑब्जेक्टिव है आज के डिस्कशन का, कमर्शियल एंड फाइनेंशियल फिजिबिलिटी. तो कमर्शियल एंड फाइनेंशियल फिजिबिलिटी में व्हाट वी आर गोइंग टू डिस्कस, व्हाट वी आर गोइंग टू टॉक, what we are going to brief. So we are going to discuss about the market potential analysis, how we should calculate the market potential ya uska market feasibility calculate karne ke liye. Then financial feasibility, how we should plan the financial feasibility of a project, or what key roles plays what are the key factors which plays key role in financial feasibility of a product of a project. Koi bhi project hai, kisi ne suggest kiya bhai, कल होके मुझे कोई आएगा और मुझे बोलेगा कि भाई संतोष भाई ये प्रोजेक्ट खड़ा करो, बहुत अच्छा इनकम है, ये है वो है. अभी फॉर एग्जांपल कि ड्यूरिंग द लॉकडाउन बहुत सारे लोगों को हैंड सैनिटाइजर चाहिए, हैंड सैनिटाइजर का शॉर्टेज है, ये है वो है. बहुत लोग एक दूसरे को फोन, ऐसा हैंड सैनिटाइजर नहीं मिल रहा अपने को, वी शुड थिंक अबाउट हैंड सैनिटाइजर प्रोजेक्ट, बट वी शुड हैव कमर्शियल फिजिबिलिटी. क्योंकि एक समय था हैंड सैनिटाइजर का कीमत 1,000 रुपया 1,500 रुपये लीटर था, और आज के डेट में वही सैनिटाइजर 150-200 रुपए लीटर में मिल रहा है. सो जो लोगों ने ब्लाइंडली शुरू किया, मैं उनको ब्लेम नहीं करना चाहता, बट जो लोगों ने ब्लाइंडली शुरू किया, सो दे हैव नॉट वर्क आउट द फाइनेंशियल फिजिबिलिटी. तो जस्ट भाई आज के दिन की जरूरत है ना, चलो. तो सच टाइप ऑफ प्रोजेक्ट दे डोंट हैव लॉन्ग लाइफ, उनको लॉन्ग टर्म फिजिबिलिटी, उनका लॉन्ग टर्म लाइफ नहीं रहता. So we should have to calculate the financial feasibility and the life of the project. Then project financing. Once we will decide
कि नहीं भाई मुझे प्रोजेक्ट करना है, तो प्रोजेक्ट फाइनेंस के बारे में, फिर फाइनेंस जब हम करते हैं तो उसमें कौन से ऑब्जेक्टिव्स आएंगे या कौन से एस्पेक्ट्स वहां पर इनरोल हो जाएंगे, इन्वॉल्व हो जाएंगे, कि व्हाट एस्पेक्ट वी शुड थिंक ड्यूरिंग द प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग। तो परसों हमने प्रोजेक्ट फाइनेंस के लिए क्या क्या चीजें या क्या क्या स्कीम्स है उसके बारे में डिस्कस किया, बट नाउ इंटरनली जब हम प्रोजेक्ट फाइनल करेंगे तो व्हाट आर द ऑब्जेक्टिव्स, व्हाट आर द की फैक्टर्स व्हिच आर इंपैक्टिंग ऑन प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग, या कोई कौन से की फैक्टर्स है उसके ऊपर हमने ध्यान देना चाहिए, अपना खुद का इन्वेस्टमेंट है, बैंक लोन से, ब्ला ब्ला, देयर आर मेनी थिंग्स, सो उसके बारे में। देन फाइनेंशियल एनालिसिस, तो फाइनेंशियल एनालिसिस अगेन अ की रोल, कि कोई भी प्रोजेक्ट का फाइनेंशियल एनालिसिस होना चाहिए। एंड द रिस्क एनालिसिस, कोई भी प्रोजेक्ट हमें शुरू करना है तो भाई रिस्क क्या है इसमें, बहुत सारे प्रोजेक्ट में रिस्क होता है, पर्टिकुलरली पेरिशेबल जो गुड्स है उसमें, दोज आर कॉल्ड एज अ हाई रिस्क प्रोजेक्ट, तो उसमें रिस्क क्या है, रिस्क फैक्टर क्या है, क्या हर एक प्रोडक्ट में नॉट ओनली पेरिशेबल बट हर एक को, बहुत सारे प्रोजेक्ट में कुछ ना कुछ कोई परसेंटेज बेसिस पे रिस्क फैक्टर होते, तो वी शुड नो, वी शुड कैलकुलेट दोज रिस्क फैक्टर्स, राइट। देन प्रोजेक्ट द थर्ड इंपॉर्टेंट टॉपिक और द थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट इज प्रोजेक्ट कंट्रोल टेक्निक, जैसे मैंने बताया। तो प्रोजेक्ट कंट्रोल टेक्निक में क्या है, प्रोजेक्ट कंट्रोल थ्रू नेटवर्क, हमें किस तरह का नेटवर्क खड़ा करना चाहिए, वो नेटवर्क में कौन कौन सी चीजें है या वो ऑब्जेक्टिव्स क्या है प्रोजेक्ट कंट्रोलिंग के, और कौन कौन सी चीजें उसमें इन्वॉल्व होती है, कौन कौन सी चीजें इम्प्लीमेंट करके हम वी कैन कंट्रोल द प्रोजेक्ट। एंड द थर्ड एंड द सेकंड एस्पेक्ट ऑफ प्रोजेक्ट कंट्रोलिंग टेक्निक इज ह्यूमन एस्पेक्ट इन प्रोजेक्ट मैनेजमेंट। कोई भी आदमी है, हर एक प्रोजेक्ट में, हर एक कंपनी में, हर एक इंस्टीट्यूशन में एक एचआर डिपार्टमेंट होता है, एचआर यानी कि ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट, एंड दैट डिपार्टमेंट प्लेज अ की रोल इन प्रोजेक्ट मैनेजमेंट, दैट डिपार्टमेंट इज हैविंग मेजर रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर मैनेजिंग एनी ऑफ द प्रोजेक्ट। सो ह्यूमन एस्पेक्ट जो है, ह्यूमन एस्पेक्ट यानी कि लोगों का महत्व, लोगों का इन्वॉल्वमेंट, लोगों का एनरोलमेंट, ये सभी चीजें एक कोई भी प्रोजेक्ट मैनेजमेंट करने में कितनी अहम, कितना अहम रोल प्ले करती है, कितनी अहम भूमिका में रहती है, उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। सो दिस वॉज जस्ट अ ब्रीफ इंट्रोडक्शन व्हाट वी आर गोइंग टू डिस्कस टूडे, व्हाट आर द एस्पेक्ट वी आर गोइंग टू कवर टूडे, नाउ वी विल मूव वन बाय वन। सो कमिंग टू द बेसिक्स ऑफ द प्रोजेक्ट मैनेजमेंट, मेरी आवाज आ रही सभी को, आई एम ऑडिबल टू ऑल? Yes, sir. Thank you. So now we will move to next slide in details. So we will start detailed discussion about all the aspects. So basics of the project management. What are the basics means? Is कहाँ से theoretical नहीं है? So all these information, जो बहुत सारी information इसमें जो slide में मैंने डाली है ना, तो this information belongs to me. या मुझे जो लगता है, या मैंने जो इंप्लीमेंट किया है उसके ऊपर प्रैक्टिकल बेसिस पे मैंने यहाँ पर इंकॉर्पोरेट किया है, दोज आर नॉट थियोरेटिकल एस्पेक्ट। तो थियोरेटिकल बुक में या थियोरेटिकल कोई भी आपको मैनेजमेंट का बुक है या मैनेजमेंट का कोई किसी का थीसिस है, उसमें वो बुक में या वो चीज़ों में आपको नोट्स में आपको इसमें से बहुत सारी चीज़ें आपको पढ़ने के लिए नहीं मिली। अभी यहाँ पर बहुत सारे लोग होंगे जिनका कि बैकग्राउंड जो है वो है बिजनेस मैनेजमेंट, एमबीए होगा, बट उनको, वो लोगों को ये चीजें पता होगी बट उनको कहाँ पर उन्होंने ऐसा बुक में पढ़ा नहीं होगा। तो ऑल मोस्ट ऑफ द थिंग्स आर प्रैक्टिकल थिंग्स एंड आई हैव ट्राइड टू पुट मोस्ट ऑफ द प्रैक्टिकल थिंग्स इनटू द स्लाइड्स। तो कमिंग टू द बेसिक्स ऑफ द प्रोजेक्ट मैनेजमेंट, सो आई हैव डिस्ट्रीब्यूटेड द प्रोजेक्ट मैनेजमेंट इन फाइव डिफरेंट एस्पेक्ट्स। तो कोई भी अगर मुझे प्रोजेक्ट शुरू करना है, कोई भी प्रोजेक्ट मुझे डिसाइड करना है, कोई भी इंडस्ट्री मुझे खड़ी करनी है, कोई भी चीज मुझे या कोई प्रोजेक्ट मुझे अगर ओपन करना है, तो उसके बारे में जो है, तो उसके बारे में जब मैं प्लान करता हूँ तो मुझे ऐसा लगता है, व्हाट आई फील पर्सनली, कि वी शुड हैव ऑब्जेक्टिव्स, कि भाई मुझे क्या करना है। तो वी शुड डिसाइड ऑब्जेक्टिव, कि भाई मुझे फलाना फलाना इंडस्ट्री खड़ा करना है, मुझे सो एंड सो प्रोजेक्ट खड़ा करना है। देन वंस आई डिसाइड कि हैव फिक्स माय ऑब्जेक्टिव्स,
आई हैव फिक्स्ड माय गोल, मुझे एक प्रोजेक्ट, तो उसके बारे में मुझे इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्शन की वो प्रोजेक्ट कैसे चलता है, वो प्रोजेक्ट कैसे चलता है, उसमें कौन कौन सी चीजें इन्वॉल्व होती है, राइट, तो उसमें कौन कौन सी चीजें इन्वॉल्व होती है, उसमें कौन कौन से एस्पेक्ट आएंगे, मैन पावर है, मैन पावर का वर्किंग कैसे रहेगा, बाकी सब चीजें है वो सब. देन कमिंग टू द नेक्स्ट डेफिनेशंस, डेफिनेशंस यानी कि उसमें जो टेक्निकल टर्मिनोलॉजी या उसमें जो प्रोडक्ट रिलेटेड टर्मिनोलॉजी जो है, तो वो टर्मिनोलॉजी आपको, डेफिनेशंस आपको क्लियर कट आइडिया चाहिए. किसी को कुछ प्रोजेक्ट खड़ा करना है तो ठीक है भाई, गाइडलाइन देंगे, गाइडलाइन देने वाले बहुत लोग हैं, बट यू शुड हैव क्लियर कट अंडरस्टैंडिंग अबाउट द प्रोजेक्ट. सपोज आई गिव यू द बेस्ट एग्जाम्पल, आई हैव अ सीड इंडस्ट्री, मैं बीइंग अ सीड इंडस्ट्री एंटरप्रेन्योर, आई कैन टॉक ऑन सीड इंडस्ट्री फॉर 2 hours, 3 hours, 4 hours, बट जो नया बंदा है, अगर किसी के पास पैसा है, किसी के पास ही इज रेडी विद द फाइनेंस, और उसको अगर सीड इंडस्ट्री में अगर आना है, एंड वंस आई स्टार्टेड डिस्कसिंग अबाउट दिस प्रोजेक्ट, और वहाँ पर कुछ चीजें टेक्निकल अगर डिस्कशन टेक्निकल अगर वहाँ पर कुछ चीजें डिस्कशन में आ जाती है, टेक्निकल टर्मिनोलॉजी आती है, जैसे मैंने बताया कि भाई अपने को ब्रीडर सीड से फाउंडेशन सीड बनाना है, फाउंडेशन सीड से अपने को ट्रुथफुल सीड बनाना है, तो सीड बनाना है, सीड मल्टीप्लाई करना, ये जनरल टर्मिनोलॉजी कैन अंडरस्टैंड, बट द गाय शुड नो द बेसिक थिंग्स, व्हाट इज फाउंडेशन सीड, व्हाट इज ब्रीडर सीड, व्हाट इज फाउंडेशन सीड, व्हाट इज ट्रुथफुल सीड, व्हाट इज सर्टिफाइड सीड. तो ये टर्मिनोलॉजी आपको एक कॉन्फिडेंस देंगे भाई, यस मुझे पता है, मुझे ये चीज पता है, कोई भी प्रोजेक्ट ले पाए. अब अगर हमने इफ विल टॉक अब सिंस टुडे सेशन इज अबाउट द एग्रीकल्चर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट, आई एम टेकिंग एग्जांपल ऑफ एग्रीकल्चर ओनली. या सो यू कैन टेक एनी ऑफ द एग्जांपल, नॉट ओनली ऑफ एग्रीकल्चर, यू कैन टेक एनी ऑफ द एग्जांपल, बट सिंस द टुडे सेशन इज रिलेटेड कोरिलेटेड पार्टली कोरिलेटेड फुल्ली कोरिलेटेड विद द एग्रीकल्चर, सो दैट आई एम टेकिंग एग्रीकल्चर एग्जांपल. सपोज समबडी वांट्स टू I have decided to start a nursery, ornamental nursery. So ornamental nursery में terminologies क्या आ जाती है? एकदम initial terminology कि भाई आप rooted cutting कहाँ से लाओगे? What is rooted cutting? आप seedling कहाँ से लाओगे? What is seedling? आपके पास growing facility है क्या? What is growing facility? आपके पास greenhouse है क्या? या protected cultivation, protected growing के लिए कुछ जगह है क्या? व्हाट इज प्रोटेक्टेड ग्रोइंग? आपके पास टनल है क्या? व्हाट इज टनल? सो दीज आर सिंपल थिंग, सो यू शुड हैव क्लियर कट अंडरस्टैंडिंग अबाउट द डेफिनेशन, सो दैट यू गो, यू प्रोसीड विद द कॉन्फिडेंस. दिस विल इंक्रीज योर कॉन्फिडेंस, दो इट विल टेक फ्यू डेज. ये सब टर्मिनोलॉजी जानने में बहुत टाइम नहीं लगता, बट टर्मिनोलॉजी अगर अपने पास क्लियर कट अगर है तो आपका एक कॉन्फिडेंस डेवलप हो जाता है और आप एक स्टेप आगे चले जाते हो भाई, हाँ ठीक है मुझे ये पता है और मैं अभी आगे जाऊंगा, मुझे ये भी पता है ऐसा. तो टेक्निकल टर्मिनोलॉजी जो हर एक प्रोजेक्ट में बहुत सारा टेक्निकल एस्पेक्ट नहीं होता, देर आर टू टेक्निकल टर्मिनोलॉजी, देर आर टू टेक्निकल एस्पेक्ट, एंड यू शुड हैव ब्रीफ आइडिया, नॉट डिटेल्ड आइडिया, बट यू शुड हैव ब्रीफ आइडिया अबाउट दोज टर्मिनोलॉजीज एंड दोज डेफिनेशंस विच आर यूज्ड इन टू द प्रोजेक्ट, कोई भी प्रोजेक्ट जब डिसाइड करते. देन प्रोजेक्ट कैरेक्टरिस्टिक्स, तो हमें ये जो एक इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है कि प्रोजेक्ट के कैरेक्टरिस्टिक्स अपने को पता चाहिए, उसमें कौन कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स है, यानी कि उसमें कौन कौन से एस्पेक्ट मेजर रोल प्ले करने वाले हैं, तो उसके बारे में आपको बहुत अच्छी तरह से जानकारी या अच्छी तरह से आपके पास इंफॉर्मेशन चाहिए, यू शुड हैव डॉक्यूमेंट फॉर द प्रोजेक्ट कैरेक्टरिस्टिक्स. एंड देन पीपल मैनेजमेंट, तो लास्ट एस्पेक्ट इज क्या, कोई भी प्रोजेक्ट का होता है पीपल मैनेजमेंट. भाई मैं आई कैन बिकम अ एम्प्लॉयर, आई कैन बिकम अ एंटरप्रेन्योर, बट मुझे लोगों को हैंडलिंग स्किल ही मुझे मेरे पास नहीं है. तो जब हम कोई भी प्रोजेक्ट ट्राई करते हैं, वी शुड हैव अ बेसिक आइडिया अबाउट हैंडलिंग द पीपल. हैंडलिंग द पीपल मीन्स सपोज यू हैव अ बिग कंपनी लाइक अ प्राइवेट लिमिटेड कंपनी, यू हैव अ लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप कंपनी, यू हैव अ लिमिटेड कंपनी. सो वो कंपनी में आपकी एक हायरार्की होती है, कोई कंपनी में मैनेजिंग डायरेक्टर होगा, बिलो दैट यू माइट बी हैविंग
वाइस प्रेसिडेंट, उसके नीचे जनरल मैनेजर होगा, उसके नीचे मैनेजर होगा, ऑफिसर होगा. सो द एंटरप्रेन्योर, द ओनर, द मैनेजमेंट टीम, दे शुड हैव स्किल और दे शुड डेवलप अ स्किल हाउ टू डील विद ऑल पीपल्स. क्योंकि बींग अ ओनर, बींग अ एंटरप्रेन्योर, मेरा इंटरेक्शन वाइस प्रेसिडेंट के साथ होगा, मेरा इंटरेक्शन जनरल मैनेजर के साथ होगा, मेरा इंटरेक्शन मैनेजर के साथ होगा, मेरा इंटरेक्शन ऑफिसर के साथ होगा, मेरा इंटरेक्शन सुपरवाइजर के साथ होगा और मेरा इंटरेक्शन लेबर के साथ भी हो सकता है. तो आई शुड हैव पीपल हैंडलिंग स्किल. मुझे किसके साथ किस तरह से बर्ताव करना है, किसके साथ किस तरह से बात करनी है, किसके साथ किस तरह से बिहेव करना है, इसका बेसिक नॉलेज मुझे चाहिए. तो दिस इज अगेन अ की रोल, दिस इज अगेन अ की फैक्टर वेयर मोस्ट ऑफ द पीपल दे फेल. बहुत सारे लोगों में जब हम ओनरशिप लेते हैं, जब हम कोई भी प्रोजेक्ट खड़ा करते हैं, तो उस समय ऐसे लगता है कि भाई मेरा पैसा है, मैं ओनर हूँ, मैं इसको इस तरह से बात कर सकता हूँ, उसको उस तरह से बोल. नो, यूर लैंग्वेज, यू शुड हैव दैट स्किल टू चेंज यूर लैंग्वेज, टू चेंज यूर बॉडी लैंग्वेज, टू चेंज यूर बिहेवियर व्हाइल यू आर टॉकिंग टू योर वाइस प्रेसिडेंट, द की पर्सन, हूएवर इज द की पर्सन, व्हाइल यू आर टॉकिंग टू द जनरल मैनेजर, मैनेजर और लेबर. तो ये सब आपको आपके बॉडी में आना चाहिए, ये सब आपके बिहेवियर में आना चाहिए. नोबडी केयर टू टीच यू, कोई आपके साथ नहीं रहेगा कि भाई आपके सामने वाइस स्टूडेंट खड़ा है, उसको थोड़ा जरा ठीक तरह से बात करो, काली होने के लिए. या आपके साथ लेबर है, उसको आप सर के ऊपर लेकर नाच नहीं सकते. तो दीज आर कॉमन थिंग. तो जब हम प्रोजेक्ट खड़ा करेंगे, वी शुड हैव this basic concept in or the basic ideas in our mind. So this is the generalized thing. So what are the means apne ko project khada karne se pehle, project plan jab hum karenge, to what concept or what things we should know or we should plan. Theek hai, then going to the next project characteristics. Ab ye project pehle humne jo padha sikha wo hai basic of the project management. Now the project कैरेक्टरिस्टिक, अभी प्रोजेक्ट कैरेक्टरिस्टिक में क्या आएगा, जो मैंने अभी बात किया. तो प्रोजेक्ट कैरेक्टरिस्टिक में टेन्योर ऑफ द प्रोजेक्ट, जब हम प्रोजेक्ट कोई भी प्लान करेंगे, प्रोजेक्ट का टेन्योर, प्रोजेक्ट खड़ा करने में कितना टाइम, स्विच ऑफ योर माइक, प्लीज स्विच ऑफ योर माइक. प्रोजेक्ट टेन्योर यानी प्रोजेक्ट खड़ा करने में प्रोजेक्ट स्टार्ट डेट से लेकर, जिस दिन हम प्रोजेक्ट कोई भी स्टार्ट करेंगे, तब से लेकर एंड डेट तक, जो डेट को अपना प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाएगा, वो डेट तक अपने को टाइम कितना लगेगा. सो दैट इज अ टेन्योर ऑफ इरेक्टिंग अ प्रोजेक्ट. देन द सेकंड वर्क इज टीम वर्क. सो व्हाट टाइप ऑफ टीम आई नीड, मुझे किस टाइप की टीम लगने वाली है. मेरे जो प्रोजेक्ट मैंने जो इंडस्ट्री प्लान की है, मैंने जो एंटरप्रेन्योरशिप प्लान की है, मैंने जो either it's a micro industry, it's a small industry, it's a medium scale industry, but ultimately any of the project that need 1, 2, 3, 4, 5, 50 people. So you should have idea about the team and you should have idea about the teamwork, how to get work done from your team. Then your project should have fixed objectives of the project and fixed objective of the team. Suppose mere paas, suppose we are working and we have a seed industry, we have general manager marketing, we have general manager production, we have general manager quality control, we have general manager R&D. So every general manager, he is having his fixed or his designated objective for his work. The general manager R&D is dedicatedly working with certain objective for R&D. The general manager production is working with certain objective or fixed objective for seed production only, and to fulfill the supply of seeds for growth of the company, for supply of seeds to the consumers, to the customers. The general manager processing is responsible for whatever seeds he is getting from the production. So his major responsibility is to get it processed technically in well manner, and to provide good quality seeds, to pack it and to provide the good quality seeds
to the consumers, to the end users, to our customers. Likewise, that we have a general manager marketing. So all the process and pack seed, it goes to the marketing department. So general manager marketing is having his own objective and own responsibility to get it done, to get means uska sale hona chahiye. To us seed ka placement, kaun si seed ka kahan par placement hona chahiye, to uska objective uske paas hona chahiye, aur wo he should work with certain objective, right? तो हर एक टीम वर्क में जो भी आपका टीम लीड होगा, जो आपका टीम लीड होगा, जो आपका इंचार्ज होगा, जो हेड होगा, हेड ऑफ द डिपार्टमेंट, तो ही शुड हैव अ फिक्स्ड ऑब्जेक्टिव. देन लाइफ साइकिल ऑफ द प्रोजेक्ट. तो आपका जो कंप्लीट लाइफ साइकिल है वो कैसे चलेगा, उसके बारे में आपको आइडिया चाहिए, उसके बारे में आपको आइडिया चाहिए. जैसे मैं आई एम टेकिंग द एग्जाम्पल ऑफ सीड इंडस्ट्री, बिकॉज सिंस नॉट ओनली आई एम वर्किंग इन दिस इंडस्ट्री, but this is the best industry where all the departments are involved, and we can cover most of the things, like that will be a very good role model for today's discussion. So life cycle of a project. So what is the life cycle of a project? Aapka starting project ka ya production ka kahan par hota hai aur aapka end kahan par hota hai and how much time it will take. So that is called a life cycle of a project. So life cycle, एक life cycle अपना complete करने में कितना समय लगता है, means उतना time आपका revenue generation में लगेगा. अगर आपका कोई चीज बनाने में और market में जाने के लिए 6 महीना लगता है, तो यानी कि you are going to generate revenue after 6 months. आपका जो life cycle है, जो financial cycle है, वो 6 महीने में चलेगा या 6 months में complete होगा, ये आपको ध्यान में रहना चाहिए. So life cycle will give you clear cut idea about the money rotations, about the financial circulations, then the staff and staffing, means again coming to the HR department. So major characters mein staff yani ke acha staff chunna, acha staff yani experienced staff, dedicated staff chunna, aur unki taraf se unka specialized kaam karke lena. So that is one of the major character of a project. जब हम ownership, अभी जो ये discussion चल रहा है, this EDP, so why we are, miss, मैं ऐसे discuss कर रहा हूँ कि भाई मेरे जैसे आप भी सब लोग entrepreneurs है या बनने वाले है, तो आपको क्या क्या चीजें पता चलनी चाहिए, इसके बारे में हम बात करें. Not as a employee, but we are talking as a employer. So I am thinking you are also employer, you are also going to become the employer. And when you wanted to become the employer, so what things you should know? So for this project characteristics, we should know the staffing. So what type of staff we should employ in our organization, how we should treat them, this is the second thing. And what type of responsibility we should dedicate to this staff, उन वो लोगों को काम कैसा देना चाहिए. अगर किसी का अगर एक्सपर्टीज मार्केटिंग में है और उसको बोलोगे कि भैया तू मार्केटिंग में नहीं जाने का, तू इधर टाइम बीइंग जस्ट फॉर सेक ऑफ सर्टन टाइम, कोई आदमी छोड़ के गए, तो फॉर सेक ऑफ सर्टन टाइम यू कैन यूटिलाइज हिज सर्विसेज. और कुछ लोग, बहुत कम लोग, 5% लोग मल्टीटास्किंग होते हैं, तो यू कैन यूटिलाइज देयर सर्विसेज, बट मोस्ट ऑफ द पीपल दे आर specialized people, and you cannot treat them ki bhai ye banda sab kuch karega. Agar koi marketing ka staff hai, agar usko bolo ki bhai tujhe processing mein kaam karna hai, so you will get bored, your output of processing will be reduced down, it will come down, you are going to lose your marketing channel. To ye sab cheeze aapke dimag mein aani chahiye ki bhai main ye reshuffling jab karne ja raha hu, और ये रिशफलिंग में जब करने जाऊंगा, या कोई बंदा आपने को दूसरी कंपनी से हायर करना है, वो वहां पर मार्केटिंग में काम करता है, और यहाँ पर आपको लगता है कि नहीं मेरे पास अभी प्रोसेसिंग डिपार्टमेंट में कोई आदमी नहीं, तो उसे बोलोगे कि भाई तुझे प्रोसेसिंग में काम करना पड़ेगा फॉर टाइम बींग, फॉर अर्निंग, फॉर फेचिंग फ्यू मनी. वो बोलेंगे ठीक है सर कर लूंगा, बट अल्टीमेटली यू आर गोइंग टू लूज योर प्रोडक्शन, यू आर गोइंग टू लूज योर आउटपुट, यू आर गोइंग टू लूज the main objective. So staff and staffing is one of the important thing.
Then risk and uncertainty. So risk and uncertainty. जब हम कोई भी project हम खड़ा करेंगे तो we should know the risk and uncertainty. हमें वो project की risk भी पता चलनी चाहिए और uncertainty भी पता चलना चाहिए. ठीक है, चलो we'll move further. So coming to the basics of the management. So the important thing is what are the objectives or what should be the objectives of project management. हमारे project management के objective क्या होने चाहिए. जब हम objective decide करेंगे ना कोई भी project के, तो पहला objective जो मुझे लगता है, what I feel कि scope for the project. What is the scope? ये प्रोजेक्ट में जो खड़ा करने जा रहा हूं उसको स्कोप कितना है, क्या स्कोप है, कहां कहां पर इसका यूटिलाइजेशन होता है, कौन कौन इसका बायर है. क्योंकि विदाउट स्कोप, विदाउट कमर्शियल फिजिबिलिटी, ब्लाइंडली वी कैनॉट एंटर, ब्लाइंडली वी कैनॉट डिसाइड. सो इनिशियली वी शुड हैव और वी शुड वर्क विद द स्कोप ऑफ द प्रोजेक्ट. दिस इज द फर्स्ट थिंग. हमें अपने प्रोजेक्ट का, अपना फाइनल प्रोडक्ट जो है, अपना फाइनल सर्विस जो है, उसका स्कोप पता चलना चाहिए. कहां पर इसका स्कोप है, कितना बड़ा स्कोप है और अपने को कितना चांस मिल सकता है, कितना हम एंट्री कर सकते हैं, क्या स्पीड से एंट्री कर सकते हैं. सो अकॉर्डिंग टू द स्कोप यू कैन डिसाइड योर स्पीड, अकॉर्डिंग टू द स्कोप यू कैन मैनेज योर स्पीड, अकॉर्डिंग टू द स्कोप यू कैन मैनेज योर इन्वेस्टमेंट. सो हमें जब हम सोचेंगे कि भाई मुझे एंटरप्रेन्योर बनना है, मुझे इंडस्ट्री खड़ा करना है, तो अपने को उसका स्कोप पता चलना चाहिए. देन द सेकंडली परफॉर्मेंस. परफॉर्मेंस यानी कि आज के डेट में जो कोई कॉम्पिटिटर है उनका परफॉर्मेंस कैसा है, उनका कमर्शियल रिटर्न्स कैसा है, उनका आउटपुट कितना है. दैट इज द प्रोजेक्ट परफॉर्मेंस. कि बहुत सारे लोग बोलते हैं कि साला प्रोजेक्ट तो खड़ा किया यार, बट आई एम वर्किंग विद अ थिन मार्जिन. मुझे फलाने फलाने बंदे ने बोला था कि इसमें 10% मार्जिन मिलेगा, बट आई एम वर्किंग विद 3% मार्जिन, आई एम वर्किंग विद 4% मार्जिन. तो ये सब चीजें, तो यू शुड नो और यू शुड हैव आइडिया अबाउट द परफॉर्मेंस ऑफ द प्रोजेक्ट. सो दिस इज द सेकंड मेजर ऑब्जेक्टिव और सेकंड मेजर थिंग वेयर वी शुड फोकस, वेयर वी शुड हैव सर्टन आइडिया अबाउट दिस थिंग्स, द परफॉर्मेंस ऑफ द प्रोजेक्ट एंड हाउ द कॉम्पिटिटर्स आर वर्किंग, हाउ इज फाइनल, व्हाट इज देयर फाइनेंशियल गेन and how they are financially performing. Iske upar then third thing is time, the time frame, the time duration for the for erecting project and for establishing project. Koi bhi cheez jab hame ya koi bhi project jab hame khada karna hai, koi bhi project hame jab establish karna hai, to usme time kitna lagega, how time consuming is the project, first thing, and how time consuming is the process of a production. ये भी चीज हमें पता चलनी चाहिए कि भाई कोई कोई प्रोजेक्ट है, ठीक है भाई खड़ा करने में अपने को टाइम लग रहा है, खड़ा करने में हमें मानो 6 महीना लग रहा है, ठीक है 6 महीना हम इन्वेस्टमेंट करेंगे, खड़ा करेंगे, बट उसके बाद उसका जो प्रोडक्ट है वो प्रोडक्ट निकलने में भी अगर 6 महीना या साल भर का टाइम लगेगा, देन आपका मनी ब्लॉक होके पड़ेगा, आपका फंड ब्लॉक होके पड़ेगा. सो सिंस वी आर द बिगिनर, वी आर द न्यू एंटरप्रेन्योर्स, we are planning for the entrepreneurship, we are just emerge, we are the emerging entrepreneur, aur hame abhi hum decide kar rahe hain ki hame apna project khada karna hai, to us samay we should know the time duration, ki kitne din mein project khada hoga aur kitne din mein iska output yani commercial cycle shuru ho jayega, kitne din mein iska product bahar niklega aur commercial cycle ya uski life cycle complete hone mein kitna time lagega, ek commercial cycle pura karne mein kitna time lagega. So this is the third objective of project management, and according to me the last objective is the cost. So ultimately koi bhi project cost ke upar jayega, wo aapko bhi pata hai mujhe bhi pata hai ki any of the project when we discuss about project, so we always we talk about the cost, like investment kya hoga, and second is returns on investment, ki apne ko what will be our returns on investment, itna sab kharcha karne ke baad, itna sab paisa dalne ke baad apne ko usme se returns kya milega bhai, kitna paisa milega, kya profit hoga, kya profit margin hoga, to iske bare mein hum baat karte. So basic objectives of the project management are the scope,
what is the scope for the project, then performance of the project, how other projects are performing, then the time duration for erecting project and the time duration for the first commercial cycle or for completion of for first output, final output of the product, वो अपने को पता चलना चाहिए. And the last objective is the cost. What is the cost involved into erecting the project? ठीक है. Then when we discuss about the project life cycle and its classification, पहले तो project life cycle के बारे में बात करेंगे. Classification is another part. So let us forget about classification. But project life cycle और classification का क्या होता है? तो project life cycle में क्या आएगा? पहले तो आएगा उसमें idea generation. कोई भी प्रोजेक्ट में है ना, तो प्रोजेक्ट की लाइफ साइकिल कहां से शुरू हो जाएगी? आइडिया जनरेशन. देन प्रोजेक्ट प्लानिंग, कि भाई हमने प्रोजेक्ट प्लान किया है, हमने प्रोजेक्ट की लाइफ साइकिल क्या होगी, प्रोजेक्ट का आइडिया जनरेट हो गया कि भाई मुझे फला फलाना इंडस्ट्री मुझे खड़ा करना है. फिर उसका प्रोजेक्ट प्लान करेंगे, भाई ये इंडस्ट्री खड़ा करने में अपने को क्या प्लान करना पड़ेगा, आई नीड स्पेस, आई नीड जगह, मुझे फिर उसमें ये गोडाउन लगेगा या मुझे वेयर हाउस लगेगा, वेयर हाउस में ये मशीनरी आएगी, प्लांट एंड मशीनरी आएगी. तो ये सब ऑन पेपर प्लानिंग करना, ऑन पेपर स्ट्रेटजी करना, इसे हम बोलेंगे कि प्रोजेक्ट प्लानिंग. जिसे कि हम कागज के ऊपर लाएंगे, हम उसको डॉक्यूमेंटेड बनाएंगे, डॉक्यूमेंट्री उसका रेज करेंगे. देन इम्प्लीमेंटेशन और द एग्जीक्यूशन, इसमें क्या आएगा लाइफ साइकिल में, इम्प्लीमेंटेशन. सो नाउ वी स्टार्ट इम्प्लीमेंटिंग अ प्रोजेक्ट. So we started. Suppose हमने आइडिया जनरेट हुआ कि अपने को सो एंड सो इंडस्ट्री खड़ा करना है. फिर हमने डिस्कस किया, इंटरनल डिस्कस किया. देन वी वेंट टू अ चार्टर्ड अकाउंटेंट और द कंपनी सेक्रेटरी. कंपनी सेक्रेटरी ने कंपनी रजिस्टर किया, चार्टर्ड अकाउंटेंट ने अपना प्रोजेक्ट प्लानिंग बना के दे दिया, पूरा 5 साल का पूरा प्रोजेक्ट फ्लो क्या होगा, इन्वेस्टमेंट क्या होगा, सब बना के दे दिया. देन इम्प्लीमेंटेशन और द एग्जीक्यूशन ऑफ द प्रोजेक्ट, वी स्टार्टेड द प्रोजेक्ट, उसका इम्प्लीमेंटेशन शुरू किया. भाई चलो आज फाउंडेशन हो गया, 10 दिन के बाद स्ट्रक्चर खड़ा हो जाएगा, 20 दिन के बाद ये मशीनरी आएगा, 30 दिन के बाद ये सब हमने इम्प्लीमेंटेशन करके या एग्जीक्यूशन हमने शुरू किया अकॉर्डिंग टू द प्लान्ड प्रोजेक्ट, प्लान्ड रिपोर्ट. एंड लास्ट में क्या होगा, प्रोजेक्ट ऑडिट. प्रोजेक्ट ऑडिट बोले तो जब सब प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाएगा, को हमने जिस तरह से प्लान किया था उस तरह से किया है, हुआ है या नहीं हुआ है, उस तरह से किया है या नहीं किया है, उसका एक ऑडिट होगा, जिसे हम प्रोजेक्ट ऑडिट बोलेंगे. कि मान लो कोई भी इंडस्ट्री हमने इरेक्शन करना, खड़ा करना हमने प्लानिंग किया था, तो सभी चीजें उस हिसाब से हुई है या कुछ चीजें मिसिंग है, कुछ उसमें से पार्ट मिसिंग है, कुछ प्रोसेस पार्ट मिसिंग है. तो प्रोसेस पार्ट अगर मिसिंग अगर है, तो देन अल्टीमेटली दैट इज गोइंग टू गिव अ बिग इम्पैक्ट ऑन योर प्रोडक्शन. आपका प्रोडक्शन साइकिल कंप्लीट नहीं हो पाएगा. सो you should have a technical auditor, you should have a auditor, or you should have a technical person who will audit that project. भाई इसके बाद ये आएगा, इसके बाद ये आएगा, इसके बाद ये आएगा, ये सब हमने पेपर पे तो प्लान किया है, हमने इम्प्लीमेंटेशन या एग्जीक्यूशन भी शुरू किया, बट सभी चीजें उस तरह से हो पा रही या नहीं हो पा रही, और सबसे लास्ट में सभी चीजें हमारी स्ट्रैटेजी के अनुसार, हमारे स्ट्रैटेजी के स्ट्रैटर्जी को लेकर, जैसे हमने स्ट्रैटर्जी प्लान किया था, ड्राफ्ट किया था, उसी टाइप से हो गई है या नहीं हो गई है, या कुछ चीजें मिसिंग है, कुछ मेजर पार्ट मिसिंग है, इसका एक फाइनल ऑडिट होना ड्यूरिंग एग्जीक्यूशन एज वेल एज आफ्टर एग्जीक्यूशन ऑफ प्रोजेक्ट. तो इसका एक प्रोजेक्ट ऑडिट होना, दैट इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट थिंग, एंड दैट इज कॉल्ड अ कंप्लीट प्रोजेक्ट लाइफ साइकिल. ये प्रोजेक्ट का लाइफ साइकिल होगा, नॉट द प्रोडक्शन लाइफ साइकिल. आई एम टॉकिंग अबाउट द प्रोजेक्ट लाइफ साइकिल. सो यहाँ पर आपका प्रोजेक्ट का लाइफ साइकिल पूरा हो जाएगा. सो दीज आर द फोर मेजर टू मी आई हैव क्लासिफाइड दोस, कि जिसमें कि मेजर रोल या मेजर चीजें हमने ध्यान देनी चाहिए और हमने उसको उसके ऊपर फोकस करना चाहिए व्हेन वी प्लान्ड एनी ऑफ द प्रोजेक्ट. सो प्रोजेक्ट लाइफ साइकिल, जैसे अभी हमने प्रोजेक्ट लाइफ साइकिल यहाँ पर हमने सब चीजें भी किया, तो प्रोजेक्ट लाइफ साइकिल में दूसरा जो इंपॉर्टेंट थिंग है, वॉट इज दैट? प्रोजेक्ट कम्युनिकेशन. सो प्रोजेक्ट लाइफ साइकिल में प्रोजेक्ट कम्युनिकेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट. प्रोजेक्ट कम्युनिकेशन प्लेज अ की रोल. सो प्रोजेक्ट कम्युनिकेशन क्या होता है, प्रोजेक्ट कम्युनिकेशन में क्या चीजें आती है? प्रोजेक्ट कम्युनिकेशन में
एक पहली जो चीज आती है दैट इज प्रोजेक्ट इनिशिएशन. जब हम प्रोजेक्ट कम्युनिकेशन के बारे में बात करते हैं, सो व्हाट आई फील प्रोजेक्ट इनिशिएशन यानी स्टार्ट ऑफ प्रोजेक्ट, डिस्कसिंग ऑन द प्रोजेक्ट, डिस्कसिंग ऑन पेपर वर्किंग ऑफ द प्रोजेक्ट, तो इसे हम प्रोजेक्ट इनिशिएशन बोलेंगे कि भाई अपने को सीड इंडस्ट्री खड़ा करना है, अपने को नर्सरी इंडस्ट्री खड़ा करना है, या अपने को ऑयल एंड गैस इंडस्ट्री खड़ा करना है. तो जब हम ऐसी चीजें बात करते हैं तो उसका जो डिस्कशन शुरू हो जाता है जिसे हम प्रोजेक्ट इनिशिएशन बोलते हैं कि भाई डिस्कशन शुरू हो गया, टेक्निकल डिस्कशन हो रहा है, कमर्शियल डिस्कशन हो गया, दैट इज प्रोजेक्ट इनिशिएशन. हमने डिसाइड किया कि हमें सीड इंडस्ट्री खड़ा करना है, चलो भाई सीड इंडस्ट्री का एक्सपर्ट कौन है, संतोष तावरी दे, चलो उन्हें बुलाओ, और कौन एक्सपर्ट है उन्हें बुलाओ, या कोई सीए को इन्वॉल्व करो, डिस्कशन करो कि भाई अपने को मेरे पास इतना इतना पैसा है और ये ऐसा ऐसा प्रोजेक्ट है, ये है ये सब चीजें हम वर्बली जब डिस्कस करते तो उसे हम प्रोजेक्ट डिस्कशन और इनिशियल डिस्कशन बोलते हैं, जो प्रोजेक्ट इनिशिएशन जिसे हम बोलेंगे कि नाउ वी फाइनलाइज. हमने डिसाइड किया कि हमें सीड इंडस्ट्री खड़ा करना है, हमें नर्सरी इंडस्ट्री खड़ा करना है, मुझे दाल मिल खड़ी करनी है, दाल मिल खड़ी करनी है. हमने वर्बल डिस्कशन किया भाई दाल मिल खड़ी करनी है, हम दाल प्रोक्योर करेंगे, ये मशीनरी लगाएंगे, ये सब डिस्कशन हो गया. हमने पार्टनर्स के साथ, कोई अगर इफ आई वांटेड टू टेक एनी ऑफ द पार्टनर, सो मैं पार्टनर के साथ डिस्कशन किया, मैंने सीए के साथ डिस्कशन किया, बैंकर के साथ, भाई हमें दाल मिल खड़ा करना है, 2 करोड़ रुपया लगेगा, उसमें से हमारे पास 50 लाख रुपए, बाकी क्या चीजें, ये सब वर्बल कम्युनिकेशन हो गया. तो उसमें अभी प्रोजेक्ट कम्युनिकेशन में जो पहली चीज आएंगी दैट इज प्रोजेक्ट इनिशिएशन, हमने इनिशिएट किया. देन द सेकंड थिंग इज प्रोजेक्ट प्लानिंग. प्रोजेक्ट प्लानिंग यानी कि प्रोजेक्ट के बारे में सब हम डिस्कशन करने के बाद उसको डॉक्यूमेंट्री करेंगे कि डॉक्यूमेंट्री में क्या लगेगा. मेरे पास जगह है, सो आई नीड आर्किटेक्चरल प्लान. अगर मुझे किसका सब्सिडी चाहिए, नाबार्ड का सब्सिडी चाहिए या किसी और का सब्सिडी चाहिए, तो वो सब्सिडी के लिए मुझे क्या लगेगा भाई, तो उस वो सब्सिडी के लिए मुझे प्रोजेक्ट प्लान लगेगा विच इज अकॉर्डिंग टू द नाबार्ड, विच इज अकॉर्डिंग टू द सीडीबी, विच इज अकॉर्डिंग टू द कंसर्न अथॉरिटी हु इज गोइंग टू गिव मी द सब्सिडी. तो प्रोजेक्ट प्लानिंग में पहले तो आपका गोडाउन प्लान, आपका प्रोडक्शन प्लान जहां पर कर रहे उसका प्लानिंग आएगा, प्लांट एंड मशीनरी, इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट में क्या रहेगा, आप मशीनरी कहाँ से लाओगे, उसका ये प्रोजेक्ट का सभी सीए के पास से, चार्टर्ड अकाउंटेंट के पास से आप 3 इयर्स 5 इयर्स प्लानिंग करोगे, प्रोजेक्ट प्लानिंग करोगे, प्रोजेक्ट फ्लो चार्ट बना के लोगे, प्रोजेक्ट फ्लो बना के लोगे, पूरा डीपीआर जिसे बोलेंगे हम, वो सब डीपीआर बना के लोगे. देन यू स्टार्ट एग्जीक्यूशन. जैसे मैंने लास्ट टाइम बोला कि हमने अपने को एग्जीक्यूशन शुरू करना है, क्योंकि प्रोजेक्ट का एग्जीक्यूशन भी शुरू हो गया. एंड देन लास्टली प्रोजेक्ट क्लोज आउट यानी कि कंप्लीशन ऑफ प्रोजेक्ट. तो कंप्लीशन ऑफ प्रोजेक्ट में क्या आएगा, ऑडिटिंग ऑफ प्रोजेक्ट. ऑडिटिंग के बाद ही हम बोलेंगे कि नाउ द प्रोजेक्ट इज क्लोज यानी प्रोजेक्ट इज फाइनलाइज और प्रोजेक्ट इज एट लास्ट स्टेज. प्रोजेक्ट कंप्लीट हो गया, अभी प्रोजेक्ट कंप्लीट हो गया, नाउ वी हैव टू मूव फॉर द प्रोडक्शन प्रोसेस, ऐसे हम बात करेंगे, राइट. तो ये सब चीजें अपने को ध्यान देनी चाहिए, ये सब चीजों में हमने इन्वॉल्व होना चाहिए. बींग ए एंटरप्रेन्योर वी शुड हैव ऑल दिस स्ट्रेटेजिकली प्लान थिंग्स. जब जब भी कोई सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर जब बात करते हैं ना, तो बोलते हैं कि इसका प्रोजेक्ट रिपोर्ट आपके पास है क्या, कोई प्रोजेक्ट खड़ा करना है तो इसका डीपीआर आपके पास है क्या, या प्रोजेक्ट रिपोर्ट आपके पास है, इसका फिजिबिलिटी रिपोर्ट आपके पास है क्या, ये सब टर्मिनोलॉजीज आपने सुनी होगी. तो ये टर्मिनोलॉजी कौन बात करता है, जो एक्सपीरियंस बंदा है, जो एक्सपीरियंस एंटरप्रेन्योर है, या जिसके पास प्रोजेक्ट रन करने का नॉलेज है, जिसको प्रोजेक्ट कैसे रन करना ये सब पता है, वही बंदा आपको आपको ये सब टेक्निकल चीजों के बारे में बता देगा, ये सब टेक्निकल चीजें डिस्कशन करेगा. भाई आपके पास इसका प्रोजेक्ट रिपोर्ट है, आपके पास इसका डीपीआर है, कोई फिजिबिलिटी रिपोर्ट है, ये सब बात करेगा, ठीक है. तो ये सब चीजें आपको बींग अ न्यू एंटरप्रेन्योर, बींग अ इमर्जिंग एंटरप्रेन्योर, यू शुड हैव ऑल दिस, यू शुड हैव नॉलेज ऑफ दिस थिंग्स. ओके, सो प्रोजेक्ट क्लासिफिकेशन. जब हम प्रोजेक्ट क्लासिफिकेशन के बारे में हम बात करते, सो बेसिकली अ प्रोजेक्ट क्लासिफिकेशन इज डिपेंड ऑन 4 various aspect. द फर्स्ट aspect, अकॉर्डिंग टू मी द फर्स्ट aspect इज बेस्ड ऑन द ड्यूरेशन. द प्रोजेक्ट क्लासिफिकेशन इज बेस्ड ऑन द ड्यूरेशन.
वो प्रोजेक्ट खड़ा करने में कितना समय लगेगा, वो ये प्रोजेक्ट जो है उसको जीरो डेट से लेकर या डे वन से लेकर डे लास्ट डे तक आने में कितना टाइम लगेगा, तो इसके बारे में आपके पास कंप्लीट रिपोर्ट चाहिए या स्टडी चाहिए, इसे हम प्रोजेक्ट क्लासिफिकेशन बोलते हैं। देन द सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ प्रोजेक्ट क्लासिफिकेशन इज प्रोजेक्ट क्लासिफिकेशन इज ऑलवेज बेस्ड ऑन द इन्वेस्टमेंट। प्रोजेक्ट क्लासिफिकेशन किसके ऊपर, एक तो ड्यूरेशन कि भाई प्रोजेक्ट खड़ा करने में इतना टाइम लगेगा, देन प्रोजेक्ट फाइनल आउटपुट या प्रोडक्ट उसमें से बाहर निकलने में इतना समय लगेगा, इतना ड्यूरेशन लगेगा, एंड उसके उसके बाद जो लगेगा कि रिटर्न्स ऑन इन्वेस्टमेंट आने में इतना टाइम लगेगा। ये सब बारे में जब हम बात करते तो उसके बारे में फिर अपने को एक क्वेश्चन मार्क रेज हो जाता है कि भाई इतना टाइम लगेगा, ये प्रोजेक्ट मशीनरी खड़ा करने में या प्रोजेक्ट प्रोडक्शन को जाने में इतना टाइम लगेगा, एक बार प्रोडक्शन शुरू हो गए तो फाइनल प्रोडक्शन बाहर आकर उसको पैकिंग करने में या उसको मार्केट तक जाने में इतना समय लगेगा, एंड थर्ड ड्यूरेशन जब आता है कि भाई इसका रिटर्न्स ऑन इन्वेस्टमेंट क्या है, भाई कितना टाइम लगेगा, ये सब बातें हम बात करते हैं। देन द सेकंड पार्ट ऑफ क्लासिफिकेशन इज इन्वेस्टमेंट बेस्ड क्लासिफिकेशन प्रोजेक्ट। इन्वेस्टमेंट बेस्ड कि भाई मेरे जेब में, मेरे पास अभी आज के डेट में 5 लाख रुपए है और मैं आई एम टॉकिंग अबाउट अ प्रोजेक्ट ऑफ 50 करोड़ रुपीज, नो, नेवर हैपन, हम बात नहीं करना कर सकेंगे या बात नहीं करना चाहेंगे या वी कैन नेवर ड्रीम फॉर सच थिंग कि मेरे पास 5 लाख रुपए है और मैं 50 करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट। तो ऑलवेज वेन एवर वी डिस्कस अबाउट द प्रोजेक्ट, वेन एवर वी डिस्कस वी क्लासीफाई प्रोजेक्ट, सो आवर क्लासिफिकेशन, आवर डिस्कशन शुड बी रिलेटेड टू द इन्वेस्टमेंट एंड रिलेटेड टू द फाइनेंस। हमारे पास, मेरे पास इन्वेस्टमेंट का कितना इन्वेस्टमेंट का कैपेसिटी है और मैं कितना इन्वेस्टमेंट कर सकता, तो ये सब चीजें अपने को पता चलनी चाहिए। उसी के बाद हम प्रोजेक्ट के बारे में डिस्कशन करेंगे एंड वी विल क्लासीफाई कि भाई मुझे आई वॉन्ट टू गो फॉर द स्मॉल प्रोजेक्ट, माइक्रो इंडस्ट्री, स्मॉल इंडस्ट्री और मीडियम इंडस्ट्री, MSM, माइक्रो, स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्री। तो मेरे पास, मेरे जेब में, मेरे बैंक में जितना पैसा है उसके ऊपर मैं उसको मैं डिसाइड करूंगा कि भाई मुझे हम के ये टाइप के प्रोजेक्ट में जाना है, इधर इट्स अ माइक्रो प्रोजेक्ट, इट्स अ स्मॉल प्रोजेक्ट और इट्स अ मीडियम प्रोजेक्ट। द थर्ड पार्ट ऑफ क्लासिफिकेशन इज ऑलवेज द प्रोजेक्ट इज क्लासिफाइड ऑन द बेसिस ऑफ ओनरशिप। ओनरशिप बोले तो whether you want to go for the proprietary project, whether you want to go for the partnership project, whether you are planning for a private limited company where there are two or more than two directors, or whether you are planning for a limited company or a public limited company where not only yours but you can take the shareholding from the other people's. So always the project classification is based on the ownership. कि भाई ownership क्या है? तो project का classification है, it's a proprietary company or it's a proprietary firm, हम बोलते हैं, it's a partnership firm, it's a limited liability partnership firm, it's a private limited company, it's a limited company or the public limited company, right? तो ये सब चीजें involved होती है project के बारे में जब हम बात करते हैं। And the last part is based on the risk. So whenever we discuss about the project, whenever we plan about the project, so project we discuss or we should discuss about the risk of the project. कि भाई ये सब project में risk क्या है? What are the risk factors and how these risk factors are going to impact on my commercial output, or how these risk factors are going to impact on my investment. So we should know, we should have clear cut understanding about the risk factors and the impact of risk factors on my investment, or the impact of risk factors on the profitability of the project, on the sales of the project, on working of the project. So we should have basic idea about this. So guys, moving to further slide. So project management and process and project selection. तो इसके बारे में ये सब इसमें हम बात करेंगे अबाउट द ऑब्जेक्टिव्स, देन द प्रोसेस
of the project management, then detailed project report and project selection criteria. So we will discuss on all these topics. So project management and process, project management process and project selection. तो उसके बारे में हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे. सो इनिशियली डिस्कसिंग अबाउट द प्रोसेस ऑफ प्रोजेक्ट मैनेजमेंट. तो एक जनरल आइडिया है कि प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में क्या होना चाहिए, या प्रोजेक्ट मैनेजमेंट या प्रोजेक्ट डिसाइड करते समय क्या क्या होना चाहिए, या प्रोजेक्ट में क्या आता है. तो इनिशियली प्रोजेक्ट आइडेंटिफिकेशन, जैसे मैंने ऑलरेडी मैंने बताया कि प्रोजेक्ट आइडेंटिफिकेशन, देन प्राइमा फेसी स्क्रीनिंग. तो हम जो प्रोजेक्ट डिसाइड करेंगे उसकी प्राइमा फेसी स्क्रीनिंग. तो कोई और जो सिमिलर टाइप का प्रोजेक्ट है वहां पर जाके आप उसका वो प्रोजेक्ट देखोगे, उसके फिजिबिलिटी के बारे में डिस्कशन करोगे, उसके रिटर्न्स के बारे में डिस्कशन करोगे, इन्वेस्टमेंट के बारे में डिस्कशन करोगे, मार्केटिंग क्या है, मार्केटिंग स्ट्रेटजी कौन सी यूज करनी पड़ती मार्केट. तो दैट इज अ प्राइमा फेसी स्क्रीनिंग, मीन्स डिस्कसिंग योर प्रोजेक्ट with other people who are already there into the similar project, right? उनके पास से कुछ चीजें जान कर लेना. So that is called the prima facie screening. Then technical and marketing feasibility. So once you decide कि भाई ये सब मुझे करना है, मुझे फलाना फलाना इंडस्ट्री शुरू करना है, तो उसके जब हम ये डिस्कशन करेंगे, उसके जब वो सब चीज हम फाइनल करेंगे, तो उसमें जो टेक्निकल चीजें इन्वॉल्व है, कोई भी प्रोजेक्ट में दो मेजर दिस फैक्टर होते हैं, एक तो टेक्निकल एस्पेक्ट एंड मार्केटिंग एस्पेक्ट. तो ऐसे मुझे लगता है, मींस दिस इज अकॉर्डिंग टू मी. तो उसकी फिजिबिलिटी, टेक्निकल एस्पेक्ट और मार्केटिंग एस्पेक्ट या मार्केटिंग की फिजिबिलिटी हम जान लेंगे, उसके बारे में स्टडी करेंगे, उसके बारे में हम रिपोर्ट जनरेट करेंगे, थर्ड पार्टी रिपोर्ट जनरेट करेंगे. देन फाइनेंशियल फिजिबिलिटी, फाइनेंशियल फिजिबिलिटी यानी कि कितना इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, कितना अपने को रिटर्न्स आएगा, वो रिटर्न्स क्या परसेंटेज वाइज होगा, अपने को कितना प्रॉफिट मार्जिन मिलेगा उसमें से. तो दिस इज अ फाइनेंशियल फिजिबिलिटी. देन सोशल कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस, देन सोशल कॉस्ट यानी कि समाज के लिए उसका क्या बेनिफिट होगा एंड हाउ दिस विल इम्पैक्ट ऑन द सोसाइटी. तो सोशल कॉस्ट बेनिफिट भी इसके स्टडी करेंगे, उसके बारे में हम एनालिसिस करेंगे या उसके बारे में एनालिसिस करना चाहिए. देन कोई प्रोजेक्ट है अगर वो सोसाइटी के लिए अगर हार्मफुल है, एंड इफ यू आर प्लानिंग फॉर द बिगर इन्वेस्टमेंट, देन दैट विल बी अ बिग रिस्क फॉर अस. आपको पता है कुछ कुछ चीजें कि कोई कंपनी, कोई केमिकल कंपनी को, दैट कंपनी वॉज वर्किंग, आई डोंट वॉन्ट टू टेक एनीबडीज नेम, बट दैट कंपनी वॉज वर्किंग इन चाकन and that has impacted a lot on society. तो कुछ वहां पर इश्यू हो गए and that company has to close the operations from Chakan. वो कंपनी को चाकन से जाना पड़ा. Same thing happened in Bhopal. एक कंपनी ने भोपाल में ऐसे कोई केमिकल कंपनी, they started their operations. बहुत बड़ा प्रोजेक्ट उन्होंने खड़ा किया and there was some leakage, there was some एक्सीडेंट या कुछ फिजिकल डैमेज हुआ उनके पाइपलाइन में, और वो दैट प्रोजेक्ट वाज इनटू द सिटी. सो वो प्रोजेक्ट सिटी में था, या इट वाज वेरी क्लोज टू द सिटी, और इट वाज वेरी इट वाज इन सबर्ब एरिया ऑफ द सिटी, जो कि डायरेक्ट इंपैक्ट करता था इसको सोसाइटी को या वहां के रेसिडेंट्स को. So with this aspect, that because of that project was very, very close to the city, or it was within city area, it was within municipal corporation area, उनको project बंद करना पड़ा. तो ऐसे social cost benefit या risk benefit जो है उसके बारे में भी अपने हमने analysis करना चाहिए कि ये project का impact क्या होने वाला. Then project implementation, जैसे मैंने बताया कि project implementation के बारे में हमें पता चलना चाहिए कि भाई ये प्रोजेक्ट शुरू कहाँ पर होता है, कहाँ पर हमें खत्म करना है, कहाँ पर कैसे हम इंप्लीमेंट कर सकते, व्हाट आर द स्टेप्स इन्वॉल्व, व्हाट आर द एसओपीज, व्हाट आर द स्टेप्स इन्वॉल्व इन फॉर इंप्लीमेंटिंग दिस प्रोजेक्ट, एंड देन प्रोजेक्ट टर्मिनेशन एंड ऑडिट. ये प्रोजेक्ट कंप्लीट कब हो पाएगा और उसका ऑडिटिंग यानी फाइनल सर्टिफिकेशन, जैसे बोलेंगे यस नाउ यू कैन प्रोसीड, योर प्रोजेक्ट और योर इंडस्ट्री इज रेडी फॉर प्रोडक्शन, your project is ready for production, or now you can give the final output, you can start your production. So project termination yani ki project khatam ho gaya iska ek koi, to somebody has to authorize it,
somebody has to do the inspection, somebody has to do the audit and give the completion certificate or give the green signal to you, not written completion certificate, but somebody should have to give the green signal. Either it's a verbal green signal or it's a written green signal. Okay, now you can start your production. Now you can start your process. So let us plan for the production. So yes, sab project management ka flow hai. So I just briefed you the flow. What are the process? What are the processes involved in during the project management? So when we talk about detailed DPR, so what is the DPR? DPR is a detailed project report. When we discuss about the DPR, what are the things where we should focus? हमने जो फोकस करने की चीजें चाहिए वो कौन कौन सी चीजें, वो कौन से एस्पेक्ट है जहां पर हमने फोकस करना चाहिए. द फर्स्ट एस्पेक्ट इज प्रपोज प्रोडक्ट एंड देयर कैपेसिटी. हम जब कोई भी प्रोजेक्ट शुरू करना चाहते हैं तो व्हाट इज आवर प्रपोज प्रोडक्ट, हमारा प्रपोज प्रोडक्ट क्या है और हमारे प्रोजेक्ट का कैपेसिटी क्या है, हमारे प्रोजेक्ट का कैपेसिटी क्या है, मार्केट डिमांड कितना है और मार्केट डिमांड के कंपैरिजन में हमारा कैपेसिटी कितना है. ऐसे नहीं होना चाहिए कि भाई मार्केट में कोई चीज की रिक्वायरमेंट है 50 टन की डेली की और हमारा प्रोडक्शन हो रहा है 100 टन. सो वी शुड हैव बेसिक आइडिया कि प्रपोज प्रोडक्ट, हमारा प्रोडक्ट क्या है, उसका मार्केट में डिमांड क्या है और अपने प्रोजेक्ट का कैपेसिटी क्या है, उसके बारे में हमने जानकारी लेना चाहिए. फर्स्ट थिंग. सेकेंड थिंग, प्रोसेस ऑफ मैन्युफैक्चरिंग. मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस, प्रोडक्शन प्रोसेस या मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है ना, उसके बारे में जानकारी चाहिए. एंड इट्स सोर्स, कि भाई मैन्युफैक्चरिंग के लिए जो भी कुछ मटेरियल लगेगा, जो भी कुछ चीजें लगने वाली, उसका सोर्स क्या है. तो उसका जो सोर्स है, मानो वी आर इनटू द सीड्स, सो लेट अस अगेन टेक आवर एग्जांपल, वी आर इनटू द सीड्स, सो वी आर मैन्युफैक्चरिंग सीड्स, वी आर प्रोसेसिंग द सीड्स, आफ्टर प्रोसेसिंग वी आर पैकिंग द सीड्स एंड वी आर सप्लाइंग सीड्स टू द डीलर्स एंड डिस्ट्रीब्यूटर्स और आवर कस्टमर्स. So the dealers or the distributors are our customers. So seed manufacturing कैसे होता है? It's not a mechanical process. कोई मशीन में डाला और सीड बन के आ गया. जैसे अपना क्या अपना मल्टीप्लेक्स में जब हम जाते हैं तो इधर से वो जवार डालता है और आगे से पॉपकॉर्न बन के आता है. इधर से मकई डालता है, मेज सीड्स डालता है, आगे से पॉपकॉर्न बन के आता है. तो सीड तो ऐसे कुछ प्रोसेस नहीं कि इधर से कुछ रॉ मटेरियल डाला और आगे सीड बन के आ गया. नो, इट्स नॉट लाइक दैट. सो वी शुड प्लान और वी शुड हैव अ प्रोसेस फॉर मैन्युफैक्चरिंग, कैसे मैन्युफैक्चरिंग होता है. तो उसके लिए एंड इट्स सोर्सेस, उसके सोर्सेस क्या है. तो सोर्सेस में मैंने डेलिबरेटली आई हैव मेंशन किया, आइदर द रॉ मटेरियल इज कमिंग टू अस थ्रू द कॉन्ट्रैक्टर्स विथ हुम वी आर गोइंग टू साइन अ कॉन्ट्रैक्ट, दैट इज अ एश्योर्ड कॉन्ट्रैक्ट. तो कॉन्ट्रैक्ट विद द सप्लायर्स फॉर द सपोर्ट. तो कोई भी चीज, कोई भी जो मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए हमें रॉ मटेरियल लगेगा, कोई भी सपोर्ट लगेगा मैन्युफैक्चरिंग में जो अपने को, या अपने प्रोडक्शन में जो अपने को सपोर्ट मटेरियल लगेगा, नॉट ओनली द रॉ मटेरियल बट द सपोर्ट मटेरियल है. बहुत चीजें अपने को पैकेजिंग लगता है, या कोई ट्रीटमेंट करने के लिए कुछ केमिकल्स लगते हैं, या कुछ बनाने के लिए कुछ, अगर कोई लिक्विड जाम जेली का प्रोजेक्ट कर रहा है तो उसको टीन लगेगा, डब्बा लगेगा, वो डब्बे का ढक्कन लगेगा, उसको रैपिंग करने के लिए सरन रैप लगेगा, उसको जाम जेली अंदर डालने के बाद उसको सील करने के लिए फॉइल लगेगा, थर्माकोल. ये बहुत सारी चीजें जिसे हम वेंडर्स डिसाइड करना या वेंडर्स अपॉइंट करना. तो ये सब प्रोसेस में है, ये सब मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में. So we should have that idea ki process of manufacturing and its source. ये जो project हम शुरू करने जा रहे हैं तो उसमें जो raw material है तो वो raw material क्या लगने वाला है, उसके sources कौन कौन से है, and are we going to sign the contract, are we going to sign, हम उनके साथ कुछ contract sign करने, कोई irrevocable agreement sign करने जा रहे हैं कि भाई तुझे इतना supply करना पड़ेगा. अगर एक बंदा नहीं supply कर पाता तो then we have to sign a contract with two people. अगर दो बंदे भी नहीं सप्लाई कर पाते तो वी हैव टू साइन अ कॉन्ट्रैक्ट विद थ्री पीपल. तो अपने को वो डिसाइड करना पड़ेगा. देन डिटेल्स अबाउट मेजर इक्विपमेंट नीडेड फॉर द अबाउट प्रोसेस. हम जब कोई भी मैन्युफैक्चरिंग या कोई प्रोसेस इंडस्ट्री जब खड़ा करेंगे या कोई भी प्रोजेक्ट हम खड़ा करेंगे, उसमें जो मशीनरीज लगने वाली है, जो इक्विपमेंट लगने वाले हैं,
तो उसके बारे में हमें जानकारी करना, उसके बारे में हमें मालूम करना, उसके बारे में कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन लेना बहुत जरूरी है. तो डिटेल्स अबाउट द मेजर और द माइनर इक्विपमेंट्स नीडेड फॉर इरेक्टिंग द प्रोजेक्ट और फॉर प्रोसेसिंग, ये सब चीजें प्रोसेस करने में या प्रोजेक्ट या कोई फाइनल प्रोडक्ट पैकिंग करके लाने में जो भी अपने को मेजर माइनर इक्विपमेंट लगने वाले, जो मशीनरीज लगने वाले, उसके बारे में हमें जानकारी चाहिए, उसके सप्लायर के बारे में जानकारी चाहिए. देन मैनेजमेंट टीम विद देयर क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस. तो ये डीपीआर में और क्या चीज आएगी, फोर्थ वन, मैनेजमेंट टीम एंड देयर क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस. मैनेजमेंट टीम कौन होगी और उनका क्वालिफिकेशंस और ये प्रोजेक्ट के बारे में एक्सपीरियंस क्या है, इसके बारे में डिटेल इंफॉर्मेशन आएगा डीपीआर में. देन डिटेल्स ऑफ द लैंड एंड बिल्डिंग. ये प्रोजेक्ट हम जो डिसाइड करने जा रहे हैं तो ये प्रोजेक्ट कहाँ पर खड़ा होगा, उसका लोकेशन, वो बिल्डिंग का लोकेशन, बिल्डिंग का स्ट्रक्चरल मैप या बिल्डिंग का एरिया, तो उसके बारे में हमें पता करना है और उसके बारे में इंफॉर्मेशन डीपीआर रिपोर्ट में, डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट में हमें भरना है, उसमें मेंशन करना है. देन डिटेल्स ऑफ वाटर एंड पावर. तो इसमें लाइट कंजम्पशन कितना लगने वाला है, पावर कितना लगने वाला है, इसके बारे में हमें पता करना है, उनको या डीपीआर में मेंशन करना है डिटेल्स अबाउट द पावर एंड द वाटर. अगर हमें पानी लगने वाला है, बहुत सारे प्रोजेक्ट में अपने को पानी लगता है, वाटर रिक्वायरमेंट होता है या बाकी कुछ सोर्स लगता है, तो उसके बारे में भी हमें इसमें डीपीआर में डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट में हमें मेंशन करना पड़ेगा कि भाई आई नीड दिस मच क्वांटिटी ऑफ वाटर एवरी डे एंड वो जो पानी जाएगा वो ऐसे ऐसे बाहर जाएगा, वेदर इट्स इट विल गो आउट थ्रू द वाटर इफ्लुएंट और इट्स अ नॉन कंटेमिनेटेड वाटर, इट्स अ प्लेन वाटर, देन इट विल डायरेक्टली गो टू द ये जो ड्रेनेज लाइन है उसमें चला जाएगा, या अगर कोई कंटेमिनेटेड पोल्यूटेड वाटर है तो देन वाटर ट्रीटमेंट प्लांट बिठाना है, वाटर आपको क्या ट्रीटमेंट करना है आपको, तो उसके बारे में सब डिटेल देना है. और आपका प्रोजेक्ट का पावर कंजम्पशन क्या है, आपको कितना पावर लगने वाला है, क्या कंजम्पशन होगा, कितना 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 कैपेसिटी का आपको मोटर बिठाना है या मोटर लगेगा आपके प्रोजेक्ट में, उसके बारे में सब आपको डिटेल लिखना पड़ता है डीपीआर में. देन इफ्लुएंट इफ एनी एंड इट्स ट्रीटमेंट एंड डिस्पोजल सिस्टम. जैसे मैंने बताया कि कोई अगर कंटेमिनेटेड वाटर आता है तो वाटर इफ्लुएंट प्लांट है क्या भाई आपके पास, अगर वो वाटर इफ्लुएंट प्लांट आप बिठाने वाले अगर है, करने वाले अगर है, तो उसका कैपेसिटी कितना है. एक तो अगर वाटर ट्रीटमेंट करना पड़ेगा तो आपको कौन सी टाइप का, कौन सा इफ्लुएंट निकलने वाला है, किस टाइप का, और उसको क्या टाइप का आप ट्रीटमेंट करोगे, और उसका डिस्पोज ऑफ कैसे करोगे, उसके लिए कुछ गवर्नमेंट की गाइडलाइंस है, तो गाइडलाइंस के अनुसार ही आपको डिस्पोज ऑफ करना पड़ता है, तो वो प्रोजेक्ट रिपोर्ट में आना चाहिए. दिस इज नॉट एप्लीकेबल फॉर ऑल प्रोजेक्ट बट आई एम गिविंग यू जनरलाइज्ड आइडिया कि भाई कोई बंदा अगर मेरा कोई अगर भाई कल आके बोलता है कि संतोष भाई अपने को या इंटरनेट एक्सपोर्ट टीम को बोलेगा कि सर हमें बायोफर्टिलाइजर का कंपनी ओपन करना है या अपने को पेस्टिसाइड इंडस्ट्री खड़ा करना है, तो इफ यू प्लान फॉर द पेस्टिसाइड इंडस्ट्री देन दिस थिंग्स आर एप्लीकेबल. अगर किसी को मेडिकल अपना सॉरी फार्मा इंडस्ट्री खड़ा करना है तो दिस थिंग द पॉइंट नंबर 7 इज एप्लीकेबल. अगर किसी को नर्सरी इंडस्ट्री खड़ा करना है तो देन उसको पॉइंट नंबर 7 एप्लीकेबल नहीं है, क्योंकि उनके उनके पास कुछ इफ्लुएंट निकलता ही नहीं. किसी को सीड इंडस्ट्री खड़ा करना है तो देन पॉइंट नंबर 7 इज नॉट एप्लीकेबल फॉर हिम. फॉर एग्जाम्पल ये सब चीजें उसमें ये मेंशन करना पड़ता है डीपीआर में. Then eighth point is raw material availability. So we should know, we should have idea about the raw material. What is the requirement of raw material, and from where we are getting the raw material? What is the quantity we need, and how much quantity we are getting on daily basis, on weekly basis, on monthly basis, and really that is fulfilling our requirement or not. हमें हमारे प्रोजेक्ट में जो raw material लगेगा उसके बारे में पता चलना चाहिए, उसके बारे में हमने डीपीआर में यानी डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट में मेंशन करना चाहिए कि भाई हमें इतना इतना रॉ मटेरियल लगने वाला है, ये रॉ मटेरियल ये गांव से या ये सप्लायर से आएगा और ये सप्लायर के पास से जो मटेरियल आएगा या हमें जितना लगता है उससे ज्यादा हमें रॉ मटेरियल अवेलेबल है, तो हम वी आर फुलफिलिंग सो एंड सो सप्लायर इज फुलफिलिंग द रिक्वायरमेंट और वी आर गेटिंग द रॉ मटेरियल
in abundant quantity, we are not short of raw material. हमें इसके इसकी raw material मिलने की दिक्कत नहीं आने वाली. तो ये सब चीजें आपको उसमें DPR में लिखना पड़ेगा कि raw material क्या लगेगा, कहाँ से आएगा और उसका फ्लो क्या रहेगा, यानी उसका अवेलेबिलिटी क्या रहेगा. देन मैन पावर रिक्वायरमेंट, आपको ये प्रोजेक्ट खड़ा करने में कितना मैन पावर लगने वाला है, आपको ये प्रोजेक्ट पूरा इरेक्शन करने में कितना मैन पावर रिक्वायरमेंट लगने वाला है, इसके बारे में पूरा जानकारी आएगा. एंड द लास्ट सॉरी नॉट लास्ट द 10th पॉइंट इज टेक्निकल अरेंजमेंट. टेक्निकल अरेंजमेंट यानी कि टेक्निकल जो चीजें इसमें है, जो टेक्निकल चीजें इन्वॉल्व है या टेक्निकल एस्पेक्ट इन्वॉल्व है, उसके लिए आपके पास क्या प्रोविजन है. अगर कोई अगर प्रोजेक्ट है जिस जो कि प्रोसेस बेस्ड है, टेक्निकल प्रोसेस बेस्ड, सो डू यू हैव द टेक्निकल पर्सन, आपके पास इसका टेक्निकल आदमी है क्या, आपने रिक्रूट किया है क्या या नहीं किया, तो आप रिक्रूट करने वाले हैं क्या, तो उसमें आपको डिटेल मेंशन करना पड़ेगा कि यस आई नीड अ पर्सन हु इज हैविंग टेक्निकल बैकग्राउंड और उसका क्वालिफिकेशन ये होगा. सो वी आर गोइंग टू रिक्रूट 2 पीपल्स, 3 पीपल्स, 5 पीपल्स, वॉट एवर इट मे बी. इफ वी नीड अ टेक्निकल if our project is having some technical aspects and we if we need a technical guidance or technical person for handling those technical aspects, तो उसके बारे में भी अपने को पता चलेगा. ये 10 चीजें हैं, अभी आगे भी बहुत सारी चीजें हैं DPR में आने वाली. The 11th point is technical arrangement. तो technical arrangement हमने sorry technical arrangement के बारे में discussion किया. Then production process. Production process. तो हमारा जो production process है, what is this production process? ये production process क्या है? और ये प्रोडक्शन प्रोसेस हम कैसे कैसे टैकल कर कैसे हैंडल करेंगे हम. तो डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट में प्रोडक्शन प्रोसेस का फ्लो चार्ट आएगा, डिटेल रिपोर्ट आएगा और हम हैंडल कैसे करेंगे या उसका आउटपुट क्या आएगा प्रोडक्शन का, उसके बारे में भी हमें मालूमात यानी इंफॉर्मेशन देना पड़ेगा या उसके बारे में मेंशन करना पड़ेगा. देन एनवायरमेंटल एस्पेक्ट, सो व्हाट आर द एनवायरमेंटल एस्पेक्ट इन्वॉल्व इनटू दिस फर्स्ट थिंग. And what are the environmental aspects जो involved है उसके ऊपर हम how we are going to overcome those aspects, या कोई चीजें जो environment से risk, अगर environmental risk create करने वाली है तो how we are going to tackle those things, तो उसके बारे में भी अपने को mention करना है daily. वहाँ पर अपने को we have to focus on that aspects also कि भाई ये environmental aspects, those are the environmental aspects related to this project and how we are going to tackle or how we are going to either it's a beneficial for the environment or it's a harmful for the environment, whatever it may be, in both way. So both way, whatever it may be, either it's a positive or negative, but we have to mention first thing if it is related with the environment. And suppose nursery industry, so it's a positive thing, it's a positive thing for the environmental aspect. कोई भी बंदा है, कोई भी मेरा भाई है, तो अगर वो नर्सरी इंडस्ट्री में आना चाहे तो इट्स एनवायरमेंटल फ्रेंडली, इट्स एनवायरमेंटल पॉजिटिव, इट्स एनवायरमेंटल फ्रेंडली प्रोजेक्ट. वी आर अल्टीमेटली सपोर्टिंग फॉर द ग्रीन इंडिया, ग्रीन नेशन और द ग्रीन पुणे और ग्रीन वॉट एवर इज यूर सिटी, ग्रीन हैदराबाद. सो यू आर इन्वॉल्व इन टू द ग्रीन मुंबई और ग्रीन हैदराबाद और ग्रीन अकोला movement, and you are going to make your city, your area, your region green, your state green. So it's a environmental friendly, it's a environmental friendly or it's a positive thing for the environment. So aapko mention karna padega, I am going to start the nursery, ornamental plant nursery or tree plant nursery or the forest plant nursery, and ultimately it is having very good impact on the environment. It will support for to the environment. It will support for increasing the oxygen level and blah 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 blah. It is maintaining environment, maintaining the temperature, maintaining so many things. Then next point is schedule of implementation. So, आप implement कैसा करना चाहोगे या कहाँ से शुरू होगा project, कहाँ पर खत्म होगा, आप कैसे implementation करोगे इसके बारे में. Then cost of the project. The DPR में cost of the project पूरा complete कॉस्ट, जहां पर कि आपका प्रोडक्शन शुरू हो जाएगा या उसमें आपका रॉ मटेरियल कितना लगेगा इनिशियल, ये सब, तो ये सब बारे में आपको कॉस्ट ऑफ द प्रोजेक्ट के बारे में आपको मेंशन करना पड़ेगा, उसके बारे में सब डिटेल प्लान करना पड़ेगा. देन मींस ऑफ फाइनेंस, सो हाउ यू विल गेट द फाइनेंस, व्हाट आर द सोर्सेस ऑफ फाइनेंस, उसके बारे में भी आपको मेंशन करना है डीपीआर में कि भाई आई एम गोइंग 2 करोड़ का प्रोजेक्ट है,
मेरे पास 50 लाख रुपए पड़ा है, सो माय कंट्रीब्यूशन विल बी 25%, दैट इज 50 लाख रुपीज, और मुझे आई नीड अ 75 लाख रुपीज लोन, एंड फॉर दैट लोन आई हैव अ प्रोविजन की मैं सो एंड सो बैंक से मैं या कोई भी किसी भी बैंक से मैं बैंक लोन लेने वाला हूँ, विच इज 75% और विच इज 50%, विच इज 60%, वॉट एवर इट मे बी, मीन्स दैट डिपेंड्स ऑन यूर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया एंड वॉट एवर द रिक्वायरमेंट ऑफ द प्रोजेक्ट एंड एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, यूर इंडिविजुअल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और कंपनी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया. देन प्रॉफिटेबिलिटी एंड कैश फ्लो स्टेटमेंट, इसमें आपको प्रॉफिटेबिलिटी क्या होगी और कैश फ्लो कैसे रहेगा, तो उसको शेड्यूलिंग बोलते हैं. तो प्रॉफिटेबिलिटी एंड कैश फ्लो स्टेटमेंट आपको देना पड़ेगा इन द डीपीआर. देन अप्राइजल बेस्ड ऑन द प्रॉफिटेबिलिटी एस्टिमेट, हर एक साल में आपको अप्राइजल यानी कि आपको ग्रोथ कितना होगा और उसमें से आपका प्रॉफिट परसेंटेज कितना बढ़ेगा, तो उसका आपको एक एस्टिमेट देना है, टेंटेटिव. एंड देन इकोनॉमिक कंसीडरेशन, फाइनल पॉइंट, तो इकोनॉमिक कंसीडरेशन के बारे में आपको सब डिटेल्स उसमें मेंशन करना है. सो द प्रोजेक्ट सिलेक्शन क्राइटेरिया, सो व्हेन वी डिस्कस अबाउट प्रोजेक्ट सिलेक्शंस, सो व्हाट शुड बी आवर प्रोजेक्ट सिलेक्शन क्राइटेरिया. प्रोजेक्ट सिलेक्शन क्राइटेरिया में मैं यानी मुझे ऐसा लगता है कि दीज सिक्स फैक्टर्स प्लेज अ की रोल इन प्रोजेक्ट सिलेक्शन. सो व्हाट आर द क्राइटेरिया, मार्केटिंग फैक्टर, कि ये प्रोजेक्ट हम जो कर रहे हैं तो इसका मार्केटिंग कहाँ पर होगा, मार्केट क्या है उसके बारे में जानकारी लेना या उसके बारे में जान के लेना, उसके बारे में सर्वे करना या वो चीज ध्यान में रख के हमने प्रोजेक्ट खड़ा करना, तो मार्केटिंग फैक्टर इज अ क्राइटेरिया फॉर प्रोजेक्ट. देन प्रोडक्शन फैक्टर, कि अपना प्रोडक्शन किस तरह से रहेगा, सो आर वी मीटिंग द रिक्वायरमेंट ऑफ इंडस्ट्री दिस कंज्यूमर, जो अपने पास जो जो बोलेंगे जिसे हम बोलते हैं कि भाई हमारा प्रोडक्शन फ्लो डिमांड एंड सप्लाई इज नॉट मेंटेनिंग, मींस समवेयर वी आर लैकिंग इन द प्रोडक्शन. तो प्रोडक्शन फैक्टर जो है, तो प्रोडक्शन फैक्टर सप्लाई एंड डिमांड, तो इसमें कितना अंतर है या कितना उसमें कोरिलेशन है, तो ये फैक्टर जानकर लेना भी बहुत जरूरी है. देन फाइनेंशियल फैक्टर, फाइनेंशियल फैक्टर यानी कि भाई मेरे पास कितना पैसा है, मैं कितना इन्वेस्ट कर सकता हूँ और ये मैं बैंक लोन कितना लूंगा, और ये सब झमेला करने के बाद, ये सब प्रोजेक्ट खड़ा करने के बाद मुझे उसमें से रिटर्न्स कितना मिल रहा है. सो दोज आर द फाइनेंशियल फैक्टर्स. सो दिस स्लाइड इज वेरी इंपॉर्टेंट ना, मीन्स आई फील सो. तो फाइनेंशियल फैक्टर, तो फाइनेंशियल फैक्टर के बारे में आपको जानकारी करके लेना बहुत इंपॉर्टेंट है. देन लीगल फैक्टर्स, सो व्हाट आर द लीगल फैक्टर्स इन्वॉल्व इन टू द प्रोजेक्ट. सो लीगल फैक्टर क्या है और लीगल फैक्टर का रोल क्या रहे, ऐसा नहीं हो कि कोई एवरी टाइम आपको कोई लीगल कंस्ट्रेंट है, आपके प्रोडक्ट के लिए कोई लीगल कंस्ट्रेंट है, ऐसा नहीं होना चाहिए. एंड अगेन एवरी टाइम यू आर हैम्परिंग विद द लीगल एस्पेक्ट्स और लीगल फैक्टर्स, तो लीगल फैक्टर या लीगल बातें, लीगल चीजें उसमें क्या क्या इन्वॉल्व है. कोई अगर सीड इंडस्ट्री खड़ा करना चाहता है, फॉर एग्जाम्पल अगेन आई एम कमिंग टू द सीड्स, कोई अगर सीड इंडस्ट्री खड़ा करना चाहता है तो देन देयर इज अ सीड एक्ट, देयर इज अ सीड एक्ट व्हिच हैज बीन डिफाइंड बाय द एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट और मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर, एंड वी हैव टू सप्लाई द सीड्स, वी हैव टू मेंटेन, वी हैव टू पैक एंड वी हैव टू सप्लाई द सीड्स अकॉर्डिंग टू द एक्ट. We have to maintain those aspects. So there is a legal aspect for this because this comes under the essential commodity. If you are planning for the food industry, then there is an act. Again, many of the food products, they come under the essential commodity. So there is an act for that. So उसके ऊपर भाई lot number डालना है, उसका date of packaging डालना है, उसका date of expiry डालना है. तो ये क्या क्या चीजें उसमें लीगल एस्पेक्ट जो है ना वो इन्वॉल्व है, वो आपको पता चलना चाहिए. हर एक बहुत सारे प्रोडक्ट में, आप कोई मेडिकल शॉप में जाओगे, व्हेन यू बाय एनी ऑफ द मेडिसिन, आइदर इट्स अ टैबलेट और इट्स अ लिक्विड मेडिसिन, तो उसके ऊपर सब कुछ लिखा है, बैच नंबर, मैन्युफैक्चरिंग डेट, एक्सपायरी डेट,
content ka percentage, ye sab. So these are the legal factors, these are the legal bindings over that industry. कोई अगर सीड पैकेट परचेस करते हो कभी तो उसके उसके ऊपर सब लिखा हुआ रहता है, लेबल नंबर, लॉट नंबर, डेट ऑफ पैकिंग, डेट ऑफ एक्सपायरी, जर्मिनेशन परसेंटेज, जेनेटिक प्योरिटी, फिर उसके बाद फिजिकल प्योरिटी, मॉइस्चर ऑफ द सीड्स, नेट वेट एट द टाइम ऑफ पैकिंग, ग्रॉस वेट एट द टाइम ऑफ पैकिंग, ये सब चीजें उसमें लिखा हुआ रहता है. तो दीज आर द लीगल एस्पेक्ट्स एंड मोस्ट ऑफ द इंडस्ट्री इन इंडिया. So they are bounded with the legal aspect. Either in certain industry, those are crucial. In some of the industry, those are not crucial. But we have to follow. We have to follow. So we should know the what are the legal aspects involved into this business. We should know the legal aspect which are related to the industry. Then personal factors. So what are the personal factors? Means जो लोग काम करने वाले हैं, जो लोग वहाँ पर employ बोल के काम करने वाले, तो उस उनके ऊपर उसका क्या इम्पैक्ट होने वाला है, उनकी सिक्योरिटी, उनकी रिस्क. जैसे आपने कभी अपना जो है स्क्रैप इंडस्ट्री जो है ना, जो सलाई, टीएमटी सलाई, कालिका सलाई, ये सब इंडस्ट्री देखा होगा. वहां पर मैंने आई हैव नेवर विजिटेड बट आई हर्ड, वो सुनकर ही मैं नहीं गया. तो जालना में या अपने मुंबई के पास बहुत सारी इंडस्ट्रीज है जहां पर की मैंने सुना है कि वहां पर टेम्परेचर जो है इट गोज अबाउ 1500 डिग्री सेंटीग्रेड या 1600 डिग्री सेंटीग्रेड, या कुछ कुछ चीजों में या कुछ प्रोडक्ट बनाने के लिए उनको 1600-1700 डिग्री तक जाना पड़ता है लिक्विड करने के लिए. ये सब भंगार जो लेते हैं ना, जो स्क्रैप लेते हैं, मेटल स्क्रैप, एमएस का जो स्क्रैप लेते हैं, उस स्क्रैप उसका पानी बनाते हैं, उसको लिक्विडिफाई करते हैं और फिर उसको मोड में डाल के उसका पतरा बनाएंगे या उसका सलाई बनाएंगे, उसका व्हाट एवर इट में भी शीट बनाएंगे, एमएस शीट बनाएंगे, एमएस पाइप बनाएंगे. बट वो जो प्रोसेस है, तो वहां पर वी शुड नो व्हाट आर द कंस्टेंट, व्हाट आर द फैक्टर्स विच आर एसोसिएटेड विद द पर्सनल हु आर वर्किंग इन द फैक्ट्री, हु आर वर्किंग इन द इंडस्ट्री. सो वी शुड नो द फैक्टर्स इन्वॉल्व विद द पर्सन, और वो लोगों को काम करते समय क्या दिक्कत आने वाली. केमिकल इंडस्ट्री में बहुत सारा स्मेल आता है, जैसे अपने सीमेंटिंग की इंडस्ट्री, आपने पता होगा कि बहुत सारे लोगों को लंग्स का इन्फेक्शन होता है, रेस्पिरेटरी सिस्टम डैमेज हो जाती है, राइट. सो वी शुड एबल टू अंडरस्टैंड दोज फैक्टर्स विच आर रिलेटेड टू द पर्सनल, राइट. एंड देन स्ट्रैटेजिक फैक्टर यानी कि हम ओवरऑल प्रोजेक्ट कैसा रन करने वाले, उसका स्ट्रैटेजी क्या होगा फ्रॉम स्टार्ट टू बॉटम, स्टार्ट टू फिनिश. तो ये सब प्रोजेक्ट के बारे में हमें स्ट्रैटेजिकली अगर हम प्लान करते तो देन वी विल बिकम अ सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर, देन वी विल बिकम अ सक्सेसफुल बिजनेसमैन, राइट. देन कमिंग टू द टेक्निकल फिजिबिलिटी, तो टेक्निकल फिजिबिलिटी में क्या आएगा भैया, टेक्निकल फिजिबिलिटी में जो मेजर एस्पेक्ट है दोज आर लोकेशन सिलेक्शन. टेक्निकल फिजिबिलिटी क्या है कि भाई हाउ आवर प्रोजेक्ट इज टेक्निकली वायबल, हाउ वी विल बिकम इट टेक्निकली वायबल. तो उसमें टेक्निकल वायबिलिटी या टेक्निकल फिजिबिलिटी में क्या आएगा, द फर्स्ट थिंग इज लोकेशन सिलेक्शन. सो व्हाट शुड बी द लोकेशन ऑफ आवर प्रोजेक्ट, अपना प्रोजेक्ट कहां पर खड़ा करना चाहिए. देन रॉ मटेरियल सिलेक्शन, रॉ मटेरियल अवेलेबिलिटी, from where, how long is the destination, from where we are getting the raw material, and what is the procurement cost, and how our transportation, how the location is going to impact, how the transportation or the, how the distance is going to impact on availability of the raw material or increasing the cost of our raw material. So availability of the raw material and the location from where we are getting the raw material. So that is the second technical part, which is impacting on feasibility of our project. So one of my project, it got failed. In 2008 I started one of the industry, the biomass briquette industry, where I was supposed to utilize sawdust, then this one bagasse as a raw material. And I started that project in Aurangabad. And the material, the destination, the nearest destination for my raw material
it was around 70 kilometers, the sugar industry. And my most of the profit, I was losing my profit in transportation of bagasse, the raw material. The major source of my industry was bagasse. And my most of the profit was going into the transportation cost of my raw material. So availability or getting raw material was biggest problem for me. So when I calculated why I'm fetching the same amount, I'm fetching the same money when I'm selling my product. So my competitor's price and my price was same, but his project was running successfully. His project was in profit. And why my project was in loss? So I learned, I came to know after all these statistical analysis and all these details, I came to know that I am losing most of my money into the raw material or transportation of the raw material. So I clicked. I missed to select my location. My location should be very close. It should have been very close to the sugar industry, or it should be in between 3-4 sugar industries from where I should be getting raw material either from industry 1 or 2 on continuous basis. So I was dependent on one industry, and that industry was again 70-75 kilometers away from this. And whenever raw material was available there, that time only they were used to give me raw material. Otherwise, they were having their in-house cogeneration plant and they were utilizing this bagasse. So this is, so just I'm sharing the failure. So it's not a, this is the experience. So this slide is according to my experience. So this is the this is not copy pasted from anybody's data or anybody's book. So raw material selection or the site of raw material is one of the things which is impacting on feasibility of the project. Then third one is utility selection. So utility selection is again a key role, or it is impacting. Iska bhi bahut mahatvapurna role hai. Then capacity planning. Jo apna project hai, uska jaise maine bola ki supply and demand. Capacity planning. Agar really aapka product, आपका जो आउटपुट है, आपका जो फिनिश प्रोडक्ट है, वो प्रोडक्ट का अच्छा अगर डिमांड है, देन यू कैन गो फॉर बिगर कैपेसिटी. अदरवाइज यू स्टार्ट योर प्रोजेक्ट विद अ स्मॉलर कैपेसिटी एंड डाउन द रोड ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ योर बिजनेस यू कैन एक्सपांड अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट, अकॉर्डिंग टू द एक्सपांशन, अकॉर्डिंग टू द मार्केटिंग एक्सपांशन. सो यू कैन स्टार्ट विद अ स्मॉलर वन, यू कैन स्टार्ट विद अ micro or small or medium one, and then you can go into the expansion. So capacity planning. So you have to plan your capacity according to the requirement and according to the budget. So these are the two major criteria, these are the two major factors which are playing a role, key role in capacity planning. Then scheduling. So we should have schedule. Apne paas schedule chahiye ki apna material kab market mein jana chahiye, kaun sa season hai apne material ke liye, kaun sa time hai jahan par ki we can fetch good money. कौन सा, तो ये शेड्यूलिंग जो है कंप्लीट प्रोडक्शन शेड्यूलिंग, प्रोसेस शेड्यूलिंग एंड उसका डिस्पैच शेड्यूलिंग. तो ये कंप्लीट शेड्यूलिंग आपको आना चाहिए, कंप्लीट शेड्यूलिंग आपको अपने इसके ऊपर ध्यान देना चाहिए, आना चाहिए यानी कि ध्यान देना चाहिए. तो बीइंग अ एंटरप्रेन्योर, बीइंग अ एंटरप्रेन्योर, बीइंग अ बिजनेसमैन, यू शुड फोकस ऑन दिस एस्पेक्ट. द लास्ट वन इज टेक्नोलॉजी सिलेक्शन. सो यू शुड हैव, यू शुड नो और यू शुड हैव ब्रीफ आइडिया, यू शुड हैव समबडी देयर टू गाइड यू कि व्हाट टाइप ऑफ टेक्नोलॉजी शुड वी अडॉप्ट. यू नो द बेस्ट एग्जांपल, आई वुड लाइक टू पिन पॉइंट और कॉन्सेंट्रेट योर माइंड ऑन दिस एस्पेक्ट, द टेक्नोलॉजी सिलेक्शन. टेक्नोलॉजी सिलेक्शन मींस आज के डेट में कौन सा टेक्नोलॉजी चल रहा है और आज के डेट में क्या टेक्नोलॉजी से बनाया हुआ प्रोडक्ट मार्केट में एक्सेप्टेड है. द बेस्ट एग्जाम्पल इज नोकिया एंड ब्लैकबेरी. So these are the best example which are in front of us. So मैं agriculture के बारे में मैं थोड़ा deviate करके मैं बात कर रहा हूँ कि आप लोगों को, we are all entrepreneurs in different sectors, segment, different sector. And this presentation, though the topic is highlighted with the agriculture management, project management, but I am discussing about overall project management. So technology selection. आपको पता है ब्लैकबेरी वंस अपॉन अ टाइम नोकिया वाज लीडिंग. आफ्टर दैट व्हेन बिजनेस क्लास और बिजनेस फोन क्लास इंट्रोड्यूस,
So BlackBerry took the market, major market, and BlackBerry was one of the leading company. And after that, Samsung introduced and Samsung launched the Android technology. That Samsung launched with an Android technology, and that technology was adopted by many of the people, most of the societies. And that technology spread like anything. Nokia and BlackBerry, they failed to adopt, they failed to convert, or they failed to change their track for this Android. And you know that within a year's time, BlackBerry was nowhere. So all market was grabbed by the Samsung, the Android technology. So this is the technology selection. So we should know what technology we should select. Abhi hum seed industry mein kaam karte. So there are a lot of seed processing unit. So ek seed processing unit hai jo old type ke seed processing. Those are costing little cheaper. Kuch 12 lakh, 13 lakh mein machine aata hai. But all process, all the operations are manual. Ye machine se seed nikalega, phir labor lagana hai, wo do labor wo gunny bag uthayenge, dusri machine mein dalenge, phir dusri machine se wo process hoke, grading hoke nikalega. फिर और वो गनी बैग में डालना है, फिर तीसरी मशीन में डालना है, फिर तीसरी मशीन में वो डी स्टोनिंग करके उसमें से सब स्टोन्स वगैरह बाहर निकले क्या, फिर चौथी मशीन में जाएगा, फिर बोल्ट सीड बाहर निकलेगा, स्मॉल सीड बाहर आएगा, और फिर वो बोल्ट सीड और मैन्युअली. अभी नाउ देयर आर न्यू टेक्नोलॉजी, सभी एक जगह पे आपने सीड डाला, ऑटोमेटिकली इट विल गो इन ऑल फोर मशीन्स एंड फाइनल प्रोडक्ट और फाइनल सीड विल बी there, which will be ready for packaging. So it's a one man process now, or it's maximum two man. Ek person dalne ke liye aur ek person udhar last mein final product pack jo ready to pack seed hai wo collect karne ke liye. So this is the impact of technology. So ultimately the cost of project has been increased by only 4 to 5 lakhs rupees, but I am saving 6 labors a day. अगर मैंने 5 लाख रुपए का इम्पैक्ट देखा तो विद इन अ ईयर्स टाइम मैं जो डिफरेंस अमाउंट है वो मैं रिकवर कर रहा हूँ, एंड दैट इज फॉर लाइफ लॉन्ग. द लाइफ ऑफ दैट मशीन इज मोर देन 30 इयर्स, मीन्स 30 साल के लिए मेरा उतना साल भर में 6 लाख रुपए मेरा सेविंग होने वाला है. अगर मैंने सोचा इनिशियली मैं भाई 6 लाख रुपए का मैं मशीन, इसका कॉस्टिंग ज्यादा है, व्हाई आई शुड गो विद दिस 12 लाख रुपीस मशीन ओनली, एंड व्हाई आई शुड इन्वेस्ट 18 लाख रुपीस. सो 6 लाख रुपीस सेविंग इज देयर, बट व्हेन आई कैलकुलेट द इंपैक्ट ऑन माय वर्क, इंपैक्ट ऑन माय प्रोडक्शन, इंपैक्ट ऑन माय फाइनल प्रोड्यूस, सो दैट टाइम आई केम टू नो दैट इट इज इंपैक्टिंग अ लॉट. नॉट ओनली इट इज सेविंग मनी और सेविंग लेबर कॉस्ट, but also it is impacting on output. अगर manual based अगर है, उसको कभी चाय पीने का mood हो गया और वो 10-15 मिनट चाय पीते ही बैठा, तो अपना 15 मिनट का time तो चला गया. 15 मिनट आपका मशीन empty चलने वाला है, light bill तो आपको आएगा, light तो आपका किए नहीं होगा, but ultimately आपका production उतना कम हो जाएगा 15 मिनट का. तो ये सब चीजें अभी क्या है कि एक तरफ से डालो, दूसरी तरफ से फाइनल प्रोड्यूस निकालो, मींस इट्स अ इंपैक्ट ऑफ टेक्नोलॉजी. सो वी शुड बी ऑलवेज रेडी टू एक्सेप्ट द न्यू टेक्नोलॉजीज. प्रोजेक्ट मैनेजमेंट इन एग्रीकल्चर में हम अभी जो डिस्कशन करेंगे वो है कमर्शियल एंड फाइनेंशियल फिजिबिलिटी. सो हाउ वी विल वर्क आउट, तो इसमें जो मेजर जो हम डिस्कशन करेंगे, सो दोस डिस्कशंस विल बी ऑन मार्केट पोटेंशियल एनालिसिस, फाइनेंशियल फिजिबिलिटी, प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग, फाइनेंशियल एनालिसिस एंड रिस्क एनालिसिस. तो ये 5 टॉपिक हम थोड़ा मैं स्पीड बढ़ाऊंगा बिकॉज ऑलमोस्ट ऑल इट इज 7:45 हो गया. सो मार्केट पोटेंशियल एनालिसिस, उसमें मेजर ऑब्जेक्टिव क्या होना चाहिए अपना, कमर्शियल एस्पेक्ट ऑफ द प्रोजेक्ट. सो व्हाट आर द कमर्शियल एस्पेक्ट्स ऑफ द प्रोजेक्ट, ये अपना बेसिक ऑब्जेक्टिव होना चाहिए. देन डिमांड एनालिसिस, इसका मार्केट में डिमांड क्या है, मैं जो प्रोजेक्ट करने वाला हूँ इसका मार्केट में डिमांड क्या है, कितना है, सीजनल डिमांड है या एनुअल डिमांड है, वंस इन अ क्वार्टर, ट्वाइस इन अ ईयर, या फिर थ्रू आउट मंथ, थ्रू आउट डे, ये सब आपको डिमांड एनालिसिस भी आपको करना है, वर्कआउट करना है. देन डिमांड फोरकास्टिंग टेक्निक, तो आपको अपने को जब हम प्रोजेक्ट फाइनल ये करेंगे, डिस्कशन करेंगे, फोर प्रोजेक्ट फाइनलाइज करने जाएंगे, उस समय हमने
डिमांड फोरकास्टिंग टेक्निक के ऊपर भी हमें फोकस करना पड़ेगा. देन क्वालिटेटिव टेक्निक्स जस्ट लाइक जूरी ओपिनियन. जूरी मीन्स थर्ड पार्टी ओपिनियन. भाई मुझे कोई इंडस्ट्री खड़ा करना है तो मुझे किसी ने, संतोष भाई ने बोला चलो भाई सीड में बहुत प्रॉफिट है, और सीड इंडस्ट्री या कोई नर्सरी में प्रॉफिट है या और कोई ऑयल एंड गैस में प्रॉफिट है, वो इंडस्ट्री आप खड़ा करो. इट्स नॉट लाइक दैट. वंस यस बींग एक्सपर्टीज बींग एक्सपीरियंस पर्सन मैंने बोला, बट आपको इसके बारे में कुछ पता नहीं तो यू शुड हैव थर्ड पार्टी ओपिनियन. तो किसी थर्ड पार्टी यानी जिसे हम जूरी ओपिनियन बोलेंगे, तो यू शुड ऑलवेज टेक अ जूरी ओपिनियन. सो दैट विल गिव यू क्लियर कट आइडिया, दैट विल गिव यू क्लियर कट अंडरस्टैंडिंग ऑफ अबाउट द कमर्शियल रिटर्न्स और द कमर्शियल एस्पेक्ट्स. एंड थर्ड थिंग दैट विल बूस्ट अप योर कॉन्फिडेंस ऑल्सो. नहीं भाई संतोष भाई ने बात किया, मैंने गवई साहब के साथ क्रॉस चेक किया एंड दोनों का ओपिनियन सेम आ गया, या दोनों का जो फिगर्स है मैच हो रहे. लिटिल बिट 5-10% का डिविएशन है, बट अल्टीमेटली बोथ जो जूरी है उनका ओपिनियन और जो टेक्नोलॉजी प्रोवाइडर है या जो गाइडर है, जो जिसने आपका ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशन जिसने आपका किया या जिसने गाइडेंस दिया, उसका ओपिनियन जो है तो उसमें काफी सारी सिमिलरिटी आ गई है. सो दैट विल गिव यू, दैट विल एनचार्ज यू, दैट विल गिव यू, दैट विल बूस्ट अप यू. एंड देन स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स. तो स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स में मोस्टली आपको जो है नॉट यूर सेल्फ बट यूर सी ए यूर चार्टर्ड अकाउंटेंट और द पर्सन हु इज हैंडलिंग यूर फाइनेंस और द पर्सन हु इज इन्वॉल्व इन टू द फाइनेंशियल एस्पेक्ट. सो दैट पर्सन विल गिव यू द स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स और स्टैटिस्टिकल एनालिसिस कि भाई इसमें क्या है कि इतना ये मैं मटेरियल ले रहा हूँ, इसमें प्रोसेस में इतना खर्चा हो रहा है, इसमें लेबर में इतना कॉस्टिंग जाएगा, इसमें बाकी प्रोसेस फ्लो में या प्रोसेसिंग करने में इतना चार्जेस जाएगा, ये फाइनल पैकेजिंग में इतना चार्जेस जाएगा, और ये मेरा सेलिंग कॉस्ट है, व्हाट विल बी माय प्रॉफिट आफ्टर ऑल दीज एक्सपेंसेस, और उसमें फिर मार्केटिंग कॉस्ट है, एडमिनिस्ट्रेटिव कॉस्ट है, डिप्रिसिएशन है, मशीनरी डिप्रिसिएशन है, बाकी कुछ. ये सब होने के बाद जिसे हम स्टैटिस्टिकल कंप्लीट बोलेंगे, तो स्टैटिस्टिकल टेक्निक यूज करके स्टैटिस्टिकल एनालिसिस जो है आपको सीए और एनी टेक्निकल एनी फाइनेंस टेक्निकल पर्सन ही कैन गिव यू, ही कैन मेंशन, ही कैन मेंशन द डिटेल्स, ही कैन पुट द डिटेल्स एंड ही कैन गिव यू अ कंप्लीट रिपोर्ट ओवर दिस. देन फाइनेंशियल फिजिबिलिटी. सो व्हाट आर द ऑब्जेक्टिव्स फॉर दिस फाइनेंशियल फिजिबिलिटी, हमने क्या क्या की फैक्टर्स है जिसके ऊपर हमने कॉन्सिडर करना चाहिए. तो की ऑब्जेक्टिव्स में मेरा मुझे ऐसा लगता है कि वी शुड अंडरस्टैंड द इम्पोर्टेंस ऑफ द फाइनेंशियल फिजिबिलिटी ऑफ द प्रोजेक्ट इनिशियली. इसकी वी शुड नो द इम्पोर्टेंस, इसका इम्पोर्टेंस फाइनेंशियल फिजिबिलिटी का हमें इसके बारे में पता करना चाहिए हमने. देन नो अबाउट द स्टेप्स इन फाइनेंशियल एनालिसिस. इसमें फाइनेंशियल एनालिसिस में कौन कौन सी स्टेप्स इन्वॉल्व है वो खुद ने पता करना चाहिए या फिर किसी थर्ड पार्टी सकते, जैसे मैंने बताया कि सीए के पास से. एक्सप्लेन द कंपोनेंट्स ऑफ द कॉस्ट ऑफ द प्रोजेक्ट एंड इट्स एस्टिमेशंस. प्रोजेक्ट कॉस्ट और उसका एस्टिमेशन निकाल के लेना चाहिए. सो दैट विल गिव यू क्लियर कट अंडरस्टैंडिंग अबाउट द कॉस्ट इन्वॉल्वड इनटू इरेक्टिंग और एस्टैब्लिशिंग अ प्रोजेक्ट. देन नो अबाउट वर्किंग कैपिटल एंड वर्किंग कैपिटल एस्टिमेशन. हम सिर्फ वन टाइम इन्वेस्टमेंट ही नहीं, आप कोई भी प्रोजेक्ट जब खड़ा करोगे तो दैट नीड अ वर्किंग कैपिटल, अदरवाइज दैट प्रोजेक्ट विल नॉट वर्क आउट. That will project will not go further. That project will not proceed further. So you should have all details. You should have all idea about the working capital. इसमें भाई हम मैं industry तो खड़ा करूँगा, मैं showroom में जाके मैं गाड़ी तो लाऊंगा भाई, मुझे गाड़ी लेने में कोई दिक्कत नहीं है, मैं 25 लाख रुपए देके मैं इनोवा लेके आ गया. But मुझे ये भी पता चलना चाहिए कि भाई मुझे इनोवा में सिर्फ लेके आना परचेस करना that is not final thing. उसे चलाने के लिए उसमें तेल डालना पड़ेगा, वो तेल का कॉस्टिंग आज के डेट में 80 रुपया पर लीटर डीजल है क्या, 78-80 रुपीज पर लीटर डीजल है, तो ये भी पता चलना चाहिए. और मैं 10 लीटर डीजल डालता हूँ तो मेरा इनोवा 70 किलोमीटर जाएगा, 80 किलोमीटर जाएगा, ये भी पता चलना चाहिए. तो मुझे यहाँ से अगर बॉम्बे जाना है तो 120 किलोमीटर जाना है, 130 किलोमीटर जाना है, तो मुझे इतना इतना पैसा लगेगा ये गाड़ी में तेल डालने के लिए. तो ये दिस इज अ वर्किंग कैपिटल. तो वी शुड हैव ऑल क्लियर कट अंडरस्टैंडिंग अबाउट द वर्किंग कैपिटल कि भाई लोगों की सैलरी कितना है, अपने को रॉ मटेरियल में कॉस्ट कितना जाएगा, रॉ मटेरियल प्रोसेस में कॉस्ट कितना जाएगा,
लोगों का सैलरी में कितना जाएगा, लाइट बिल कितना आएगा, पानी का बिल कितना आएगा, लोगों की हॉस्पिटैलिटी में कितना लगेगा, कुछ लाइसेंसेस वगैरह, कुछ जो भी कुछ आपका मंथली जो भी कुछ रिकरिंग कॉस्ट है उसमें कितना पैसा जाएगा, ये सब आपको क्लियर कट अंडरस्टैंडिंग चाहिए. एंड यू शुड बी रेडी विद द वर्किंग कैपिटल फॉर 3 months, 6 months अकॉर्डिंग टू द कमर्शियल साइकिल ऑफ दैट प्रोजेक्ट. देन एक्सप्लेन डिफरेंट टाइप्स ऑफ कैश फ्लोज इन द प्रोजेक्ट. सो व्हेन वी डिस्कस अबाउट द फाइनेंशियल फिजिबिलिटी, इसमें अलग अलग से जो कैश फ्लो है, जहां जहां से अपने को रेवेन्यू जनरेट होने वाला है, तो इसके बारे में भी हमें जानकारी चाहिए. वी शुड हैव ऑल आइडिया अबाउट द कैश फ्लोज, कहां कहां से रेवेन्यू जनरेट वाला है, होने वाला है. भाई कोई अगर बंदा है, किसी ने अगर कोई प्रोजेक्ट डाला, अभी मानो मैं हूं, हमने सीड इंडस्ट्री डाला, तो सीड इज द मेजर एस्पेक्ट विच इज गिविंग अस मनी. बट एक दूसरा एस्पेक्ट है जहां पर हम लो ग्रेड जो आता है, जो सीड प्रोसेसिंग ग्रेडिंग करने के बाद जो लो ग्रेड निकलता है, उसे हम धान्य बोलकर यूज कर सकते हैं, उसे हम ग्रेन बोलकर यूज कर सकते हैं, या उसे ग्रेन बोल के हम सेल कर सकते हैं, उसे हम लो ग्रेड सीड बोलते हैं. सो लो, इट्स नॉट अ लो ग्रेड सीड, बट इट्स अ लो ग्रेड, जिसे हम सीड नहीं बोलेंगे, इट्स अ लो ग्रेड ग्रेन्स, इट्स अ लो ग्रेड कमोडिटी. सो दैट विल गो इनटू द कमोडिटी मार्केट, वो मंडी में जाएगा, वो मार्केट यार्ड में चला जाएगा सेल के लिए, राइट. और तीसरा जो चीज इससे निकलता है, वो निकलता है टुकड़ा, यानी कि ज्वार का टुकड़ा, बाजरी का टुकड़ा, एकदम टुकड़ा, एकदम बारीक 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 बारीक, जो छोटा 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 जो है ना, या कोई दाल, हम जब हम मूंग या अपना ये है ग्राम है चिकपी, तो हरभरा जला मन तो अपन, तो ये चिकपी प्रोसेस करते, तो उसमें एक तो जो बड़ा निकलेगा साइज का वो सीड बोल के जाएगा, जो लो ग्रेड है वो मार्केट में चला जाएगा, और उसमें से जो टुकड़ा निकलेगा ना, वो टुकड़ा भी हम पोल्ट्री इंडस्ट्री को खाने के लिए, पोल्ट्री फीड बोल के, या पोल्ट्री इंडस्ट्री को, या जिनके पास पोल्ट्री फार्म है उनको हम बेचते हैं, या उसके वो लोग आके बेचते. तो दीज आर दी वेरियस कैश फ्लोज, दीज आर दी वेरियस वेज ऑफ कैश फ्लोज, दीज आर दी वेरियस वेज फ्रॉम वेयर वी आर जनरेटिंग द मनी. और उसमें से माती जो निकलती है, वो माती हमारी जो हमारी नर्सरी इंडस्ट्री के लोग है, या बाकी की इंडस्ट्री के लोग है, जहां पर मिट्टी उनको लगती है, जो कोई मीडिया बनाते हैं, पांच पांच या एक एक किलो के आपको मीडिया के पाउच मिलते हैं, अभी सिटी में बहुत बड़ा बिजनेस है कोकोपीट और मिट्टी, तो वो लोग बोलते हैं कि भैया आपके पास सीड, पर्टिकुलर सीड वालों के पास, कि आपके पास दो चार गुनी अगर मिट्टी है तो हमें दे दो, हम 5 रुपए किलो से वो भी लेके जाते, तो 5 रुपए 4 रुपए किलो से मिट्टी लेके जाते, जाकर उसमें कुछ कोकोपीट है, कोको चिप्स है, या बाकी अदर चीजें वो मिला के उसको मीडिया बनाते हैं, मिक्स मीडिया, और मिक्स मीडिया सॉइल मीडिया बोल के, मिक्स सॉइल मीडिया बोल के, वो उसके 5-5 किलो के, 2-2 किलो के पैकेट बना के जो नर्सरी आउटलेट से उनके पास सेलिंग के लिए रख देते. सो दीज आर द वेरियस वेज फ्रॉम वेयर वी आर जनरेटिंग द मनी, वेयर वी आर गेटिंग अ कैश फ्लो. सो वी शुड नो कि हमने जो जो हमने जो इंडस्ट्री प्लान किया है, वहां से कौन कौन से एस्पेक्ट है जहां से अपने को रिवेन्यू जनरेट हो पाएगा, राइट. देन मार्केट पोटेंशियल एनालिसिस एंड व्हाट आर द ऑब्जेक्टिव. सो अपना मार्केट पोटेंशियल एनालिसिस जब हम करेंगे, उस समय हमारा ऑब्जेक्टिव क्या होना चाहिए. तो फर्स्ट ऑब्जेक्टिव इज कमर्शियल एस्पेक्ट ऑफ द प्रोजेक्ट. देन डिमांड एनालिसिस, डिमांड फोरकास्टिंग टेक्निक, क्वालिटेटिव टेक्निक्स, जैसे मैंने ये शायद रिपीट हो गया. देन स्टैटिस्टिकल टेक्निक, सॉरी. देन प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग, जब हम प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग के बारे में बात करते, तो अंडरस्टैंडिंग द डिफरेंट सोर्सेस ऑफ लॉन्ग टर्म फाइनेंसेस एंड अवेलेबल फॉर द प्रोजेक्ट. सो जब हम प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग के बारे में बात करेंगे, सो वी शुड हैव आइडिया, वी शुड हैव अंडरस्टैंडिंग कि हमारे ये प्रोजेक्ट के लिए लॉन्ग टर्म में फाइनेंस कैसे हम अवेलेबल कर सकते हैं, लॉन्ग टर्म में अपने को फाइनेंस कौन करेगा, या कौन सी बैंक है, या कौन सा फाइनेंशियल, या कौन सा इंस्टीट्यूशन है विच कैन फाइनेंस. सो वी शुड हैव क्लियर कट अंडरस्टैंडिंग कि मुझे कितना पैसा लगने वाला है, और वो पैसा कौन सी बैंक से या कौन से इंस्टीट्यूशन से आएगा. देन नो अबाउट द डेट फाइनेंसिंग, इक्विटी फाइनेंसिंग एंड अदर फाइनेंसिंग सोर्सेस. हमें जो डेट फाइनेंसिंग लगेगी उसके बारे में भी हमें जानकारी चाहिए. इक्विटी फाइनेंसिंग जो लगेगी उसके, कोई इक्विटी फाइनेंस में कोई अपने पास कोई पार्टनर आने वाला या कोई शेयर परचेस करने वाला है, उसके बारे में भी हमें वी शुड हैव क्लियर कट अंडरस्टैंडिंग. एंड अदर फाइनेंसिंग सोर्सेस कि भाई हमें और कोई फाइनेंसिंग सोर्सेस में सोर्सेस की जरूरत लगेगी क्या, या लगे तो हमें क्या सोर्सेस हम अवेलेबल कर सकते हैं, या क्या सोर्सेस अवेलेबल है. देन टू अंडरस्टैंड द वेरियस इंस्टीट्यूशंस एडवांसिंग प्रोजेक्ट लोन्स, हमें इंस्टीट्यूशन के बारे में भी पता चलना चाहिए कि
हमारा जो प्रोजेक्ट है, ये जो मेरा प्रोजेक्ट है, इसमें कौन कौन से इंस्टीट्यूशन फाइनेंस कर सकते ये प्रोजेक्ट के लिए। अगर कोई प्रोजेक्ट है, मानो कोई प्रोजेक्ट के लिए अगर आप फाइनेंस करना चाहते हैं, तो फाइनेंस कौन सा इंस्टीट्यूशन करेगा, कौन सी बैंक करेगी। बहुत सारी चीजों के लिए किसी बैंक के पास वो उनका क्या मैंडेट में नहीं है, तो दे डोंट हैव मैंडेट कि भाई हम ये प्रोजेक्ट के लिए फाइनेंस करेंगे। दे डोंट हैव एनी कंपल्शन, दे डोंट हैव एनी मैंडेट। तो उस समय आपको पता चलना चाहिए कि भाई ये प्रोजेक्ट फाइनेंस के लिए किसके पास जाना पड़ेगा, विच इज द बैंक विच इज गोइंग टू फाइनेंस, विच इज द बैंक विच इज गोइंग टू टेक अप दिस प्रोजेक्ट फाइल फॉर फाइनेंसिंग, ये भी पता चलना चाहिए। एंड इंस्पाइट ऑफ दिस आपको ये भी पता चलना चाहिए कि भाई कहां से मैं इसको गवर्नमेंट स्कीम में मैं बिठा सकता हूँ, मैं गवर्नमेंट से कैसे फाइनेंस ड्रैग आउट या कैसे ले सकता हूँ, मैं इसको सब्सिडाइज में कैसे मैं बिठा सकता हूँ। तो इसके बारे में कंप्लीट आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन चाहिए, कंप्लीट इसका नॉलेज चाहिए या कंप्लीट आपको मालूमात करके लेनी चाहिए। देन एक्सप्लेन द वेंचर कैपिटल फाइनेंसिंग एंड अदर प्रोसेसेस इन्वॉल्व। अगर कोई प्रोजेक्ट के लिए वेंचर कैपिटल स्कीम अगर अवेलेबल है, तो वो स्कीम क्या है, कितना फाइनेंस उसमें हो सकता है, वेंचर कैपिटल में कितना परसेंटेज में फाइनेंस दे सकते हैं, उसके बारे में आपको सब जानकारी करनी है। एंड द प्रोसेस इन्वॉल्व, उसमें क्या प्रोसेस है, अगर आपको वेंचर कैपिटल या वेंचर फाइनेंसिंग के लिए जाना है तो व्हाट इज द प्रोसेस इन्वॉल्व, इसके बारे में जानकारी करके लेनी चाहिए। देन नो अबाउट द शॉर्ट टर्म सोर्सेस ऑफ वर्किंग कैपिटल, आपको उसके शॉर्ट टर्म सोर्सेस वर्किंग कैपिटल कहाँ से जनरेट करना, रेवेन्यू कहाँ से जनरेट करना, इसके बारे में भी थोड़ा सा तो भी ध्यान देना चाहिए, थोड़ा सा तो भी मालूमात करके लेनी चाहिए, थोड़ा सा इंफॉर्मेशन आपको लेना जरूरी है, राइट। देन फाइनेंशियल एनालिसिस, जब हम फाइनेंशियल एनालिसिस के बारे में बात करेंगे कोई भी प्रोजेक्ट के, तो वी शुड हैव क्लियर कट अंडरस्टैंडिंग अबाउट नॉन डिस्काउंटिंग टेक्निक्स एंड द पे बैक पीरियड। तो नॉन डिस्काउंटिंग या डिस्काउंटिंग टेक्निक है या नॉन डिस्काउंटिंग टेक्निक है, उसका पे बैक पीरियड जो है तो वो कितना है, उस अपने को कितने साल में पैसा रीपेमेंट करना है, कितने साल में अपना पैसा मार्केट से आएगा, या कितने साल में अपना एक कमर्शियल साइकिल कंप्लीट होने वाला है, उसके बारे में कंप्लीट आपको इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए कोई भी प्रोजेक्ट शुरू करने से पहले। देन एवरेज रेट ऑफ रिटर्न, अपने को अपना प्रोजेक्ट में रेट ऑफ रिटर्न यानी कि अपना प्रोजेक्ट से भी अपने को कितना प्रॉफिट होगा और बैंक को अपने को रिटर्न कितना करना है, तो एवरेज रेट ऑफ रिटर्न जिसे बोलेंगे हम, उसके बारे में आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। देन टाइम वैल्यू ऑफ मनी और द डिस्काउंटिंग टेक्निक्स, तो इसके बारे में आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। देन नेट प्रेजेंट वैल्यू, आपकी आज के डेट में आपके प्रोजेक्ट की आपकी नेट प्रेजेंट वैल्यू क्या है। एंड देन इंटरनल रेट ऑफ द रिटर्न, तो ये भी आपको पता चलना चाहिए। देन लास्ट द नाउ वी आर कमिंग टू द लास्ट पॉइंट और मोस्टली टू द कंक्लूजन कि रिस्क एनालिसिस। जब हम रिस्क एनालिसिस के बारे में जब बात करते तो मोस्टली हम यानी अकॉर्डिंग टू मी देयर वी शुड हैव फॉर रिस्क एनालिसिस वी शुड हैव टू ऑब्जेक्टिव। द फर्स्ट ऑब्जेक्टिव और द फर्स्ट फैक्टर विच आई फील इज एक्सप्लेन द सोर्स ऑफ रिस्क इन प्रोजेक्ट मैनेजमेंट विच इंक्लूड्स ऑपरेशनल मार्केट इकोनॉमिक फाइनेंशियल टेक्नोलॉजिकल एंड कमर्शियल रिस्क। So we should know the sources of risk of the project। जो sources कौन कौन से हो गए कि भाई operation में क्या गड़बड़ हो सकती है, market या marketing में क्या गड़बड़ हो सकती है, यानी market में कभी जबरदस्त recession आ गया तो क्या impact आ सकता है। Then इसका economics का economic impact क्या हो जाएगा उसके ऊपर। Then financial इसमें risk क्या है, फाइनेंशियल रिस्क का परसेंटेज क्या है, फाइनेंशियल जब अगर अपना साइकिल पूरा नहीं हो गया, थोड़ा लेट हो गया, अगर किसी ने बोला आपको कि मैं सर आपको आप मुझे 30 days का क्रेडिट दे दो और 30 days की जगह पर 40 दिन लगाए उसने, 45 दिन लगाए, तो आपको कितना रिस्क है, उसका इम्पैक्ट क्या होने वाला है, उसके बारे में आपको पता चलना चाहिए। देन टेक्नोलॉजिकल या टेक्निकल, तो टेक्निकल अगर कोई प्रोजेक्ट है, अगर मोस्टली IPR रिलेटेड इश्यूज है या इंटेलेक्चुअल प्रोजेक्ट इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स रिलेटेड अगर कोई प्रोजेक्ट है और आपका जो की पर्सन अगर है, की टेक्निकल पर्सन नॉट की पर्सन द की टेक्निकल पर्सन, वो अगर छोड़ के चला गया तो हाउ यू विल कोलैप्स एंड व्हाट इट विल इंपैक्ट ऑन योर मार्केट, व्हाट इट विल इंपैक्ट ऑन योर प्रोजेक्ट, व्हाट इट विल इंपैक्ट ऑन योर प्रोडक्शन। अगर कोई टेक्नोलॉजी आपका टेक्नोलॉजी R&D डिपार्टमेंट है या कोई आपका प्रोडक्शन डिपार्टमेंट,
उसका हेड ही चला गया, अगर उसका जो लीडर है, जो उसका हेड है, जो मेन आदमी है, वो अगर टेक्निकल पर्सन छोड़ के चला गया, तो उसमें क्या रिस्क है, उसमें क्या आपको इम्पैक्ट आ सकता है, तो उसके बारे में आपको खुद को जानकारी चाहिए एंड यू शुड प्ले विद मिनिमम रिस्क। यानी मिनिमम रिस्क यानी कि ऐसे नहीं मैं बोलूंगा कि भाई आप प्रोजेक्ट ही शुरू मत करो, प्रोजेक्ट शुरू करो, बट यू ट्राई टू गेन दैट नॉलेज, यू ट्राई टू डॉक्यूमेंट द थिंग्स। अगर कोई भी मैं भी अगर कल मैं अगर कोई प्रोजेक्ट से मैं अगर एग्जिट करता हूँ तो आई हैव अ डॉक्यूमेंट्री प्रोसेस कि भाई मेरा सो एंड सो हाइब्रिड है, उसके ये पेरेंटल लाइन से और ये पेरेंटल लाइन को यहाँ पर मेरी कंपनी में एक कोड नंबर दिए हुए। तो एनीबडी हु विल सिट, हु विल टेक द चार्ज, वी हैव अ सिस्टम, सो वी हैव अ आरएनडी डिपार्टमेंट, वी हैव अ ब्रीडर्स, सो आवर आरएनडी फार्म इज एट बारामती एंड वी हैव अ सिस्टम ऑफ ब्रीडर्स। तो एवरी ब्रीडर, वी हैव अ सीरियल ब्रीडर, वी हैव अ वीड ब्रीडर, देन वी हैव अ मेज ब्रीडर। तो ये सब लोग है, ये सब नए नए ब्रीड बनाते, नए हाइब्रिड बनाते। तो नए हाइब्रिड बनाने में देर आर टू और मोर देन टू पेरेंट्स इन्वॉल्व, दो जीन, दो अलग अलग से पेरेंट्स या दो जीनोटाइप्स इन्वॉल्व होते हैं। तो वो इसकी इन्फॉर्मेशन क्या है, मैं तो आई एम सिटिंग इन पुणे, आई एम लुकिंग आफ्टर ऑल मार्केटिंग प्रोडक्शन एंड स्ट्रेटेजिक ग्रोथ ऑफ द कंपनी, बट ये जो बंदे है, ये बंदे जब कोई भी चीज या कोई भी हाइब्रिड बनाते हैं तो उस समय वी एस्टेब्लिश अ सिस्टम। तो कि वो सिस्टम में क्या है कि he has to give all documents, he has to give complete record कि भाई इसमें जीनोटाइप वन जीनोटाइप थ्री इज इन्वॉल्व फॉर गिविंग सो एंड सो हाइब्रिड, और जीनोटाइप वन यहाँ से आया है, जीनोटाइप यहाँ से डिराइव किया है, जीनोटाइप थ्री यहाँ से डिराइव किया है, उसका अपने यहाँ पे नंबर इनहाउस नंबर ये कोड नंबर से अपने पास रजिस्टर्ड है, उसका इनहाउस नंबर क्या है। तो दिस टेक्नोलॉजिकल एस्पेक्ट वी शुड नो, technological things we should know, we should start documented. So once any of the things it becomes documented, instead of keeping it into the brain, try to keep it on paper, keep it documented and keep that documents in your laptop, in your computer, in your office as a hard copy file and everything, or try to keep that document at multiple places, 2-3 places, either in soft copy and as well as in hard copy. So we should be able to keep this keep the track on. And then commercial, so commercial mein yani ki uska rate kitna fluctuate ho payega, apna production kya hai, to ye sab cheeze, to production mano koi minimum side mein rate kya aa sakta hai ye cheez ka, aur us samay jab hum we will work out with the minimum rate, that time what will be our commercial gain, what will be our commercial profit. So either we are running a business in loss, or we are running a business with thin margin, or अगर हमने लो एकदम लोअर साइड में भी अगर कॉस्ट बॉटम लाइन भी कॉस्ट पकड़ा तो भी वी आर फेचिंग अ गुड प्रॉफिट, सस्टेनेबल प्रॉफिट। तो ये भी हमें जानकारी करके लेना बहुत जरूरी है। एंड देन रिस्क एनालिसिस में माय सेकंड ऑब्जेक्टिव और माय सेकंड फोकस इज ऑन अंडरस्टैंड द वेरियस स्टेप्स इन्वॉल्व इन मैनेजिंग द रिस्क, सच एज आइडेंटिफिकेशन, मैपिंग, क्वांटिफिकेशन, डेवलपिंग अल्टरनेटिव्स। यानी हमारा जो नेक्स्ट जो है, जब हम स्ट्रेटेजिकली, जब मैं ऐसे समझ रहा हूँ कि आप यू ओपन, यू स्टार्टेड यूर कंपनी, यू ओपन द कंपनी, सो दैट टाइम यू शुड फोकस ऑन वेरियस स्टेप्स, लाइक यू शुड बी इन्वॉल्व इन टू द वेरियस स्टेप्स लाइक मैनेजिंग द रिस्क, सच एज आइडेंटिफिकेशन, कि ट्राई टू आइडेंटिफाई द रिस्क, कि दीज आर द फैक्टर्स, these are the factors which are the risk for my business, so either minimum risk, medium risk or maximum risk or high risk jise bolenge hum. So you try to identify the factors which are creating a risk for you, try to map those, mapping yani ki so this ye factor hai na, theek hai bhai, ye koi banda hai, koi processing manager, wo chhod ke chala gaya, to what is the risk for me, it's a minimum risk ki प्रोसेसिंग का काम है ना, कोई भी सिर्फ बटन दबाना है, मशीनरी चालू करना है, कोई भी आईटीआई वाला बंदा है या कोई भी मैकेनिकल इंजीनियर आके ही कैन डू, इट्स अ सिंपल प्रोसेस, सो दैट इज अ मिनिमम रिस्क फॉर मी। अगर कोई ब्रीडर छोड़ के चला जाता है तो एवरीथिंग इज डॉक्यूमेंटेड, सो इट्स अ मीडियम रिस्क फॉर मी, राइट, इट्स अ मीडियम रिस्क फॉर मी। मगर कोई अगर फॉर एग्जाम्पल कोई प्रोडक्शन में ले रहा हूं और उसके पास पूरा फील्ड का इंफॉर्मेशन है और वो फील्ड का इंफॉर्मेशन लेकर मेरा प्रोडक्शन का बंदा ही चला जाता है, तो देन
that will a big risk for me, because not getting a production, it is going to impact on my commercial cycle of next season, right? So it's a, so we should be able to alag alag se business mein, abhi now I am giving my own example, but alag alag se business mein alag alag risk factor ho sakte, to wo risk factor ka mapping karna. So it's a medium risk, minimum risk or maximum risk or a high risk jise bolenge. So minimum risk, medium risk and high risk. So we should be able to map the risk factors. Then quantification. हम ये सब risk का quantification करना आना चाहिए कि quantification means how much it is going to impact, what will be impact. It's a direct impact, indirect impact, and what will be the impact, how it is going to affect on your commercialization, how it is going to affect on your commercial inputs or your commercial profit, how it is going to impact on your profit. ये सब quantification करना भी बहुत जरूरी है. Then developing alternatives. So this is the best example, this is the best option, ki always try to develop alternatives. Alternatives, jaise maine upar bola ki alternative ya system based. So not only alternative, but rather we can say that it's a system based. So we have to go for the alternatives, alternative of the risk, means the person or the factor which is the creating a risk. To uska koi alternative dhoondh lo, या फिर सिस्टम बेस्ड, यानी कि उस सिस्टम इज आल्सो वन ऑफ द अल्टरनेटिव, इट्स वन ऑफ द ऑप्शन और इट्स वन ऑफ द सॉल्यूशन टू रिड्यूस डाउन, टू मिनिमाइज द रिस्क. सो डेवलपिंग अल्टरनेटिव, सो दीज आर द की फैक्टर्स इन्वॉल्व्ड इनटू द रिस्क एनालिसिस एंड रिस्क मैनेजमेंट फॉर अस. देन प्रोजेक्ट मैनेजमेंट इन एग्रीकल्चर, तो उसमें मैं दो पॉइंट हाईलाइट करना चाहूंगा. प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में प्रोजेक्ट कंट्रोल टेक्निक जो है, तो प्रोजेक्ट कंट्रोल टेक्निक में लास्ट पॉइंट है अभी अपना, तो प्रोजेक्ट कंट्रोल थ्रू नेटवर्क, सो दिस इज द वन पॉइंट. एंड द अनदर इज ह्यूमन एस्पेक्ट्स इन प्रोजेक्ट मैनेजमेंट. सो फर्स्ट वी विल डिस्कस अबाउट द प्रोजेक्ट कंट्रोल थ्रू नेटवर्क, एंड सेकेंडली वी विल डिस्कस अबाउट द ह्यूमन एस्पेक्ट्स इन प्रोजेक्ट मैनेजमेंट. सो लास्ट टू पॉइंट्स, सो जस्ट 5 मिनट्स ओनली. सो प्रोजेक्ट कंट्रोल थ्रू द नेटवर्क, सो इसमें मैं आपको हाईलाइट करना चाहूंगा कि व्हेन वी डिस्कस अबाउट द प्रोजेक्ट कंट्रोल थ्रू नेटवर्क, तो उसमें वी शुड बी एबल टू अंडरस्टैंड द वर्क ब्रेक डाउन स्ट्रक्चर्स एंड डेवलप वेरियस लिंकेजेस. कहाँ पर वर्क ब्रेक डाउन हो सकता है और वो ब्रेक डाउन न होने के लिए हमें क्या क्या लिंकेज करना पड़ेगा, कैसे हम पैचअप कर सकते हैं, कैसे हम लिंक कर सकते हैं, तो उसके बारे में हमें सोचना पड़ेगा. देन वी शुड थिंक अबाउट between the task or the activities. कौन कौन से टास्क है, linkages between the task and the activities, यानी linkages ऊपर का word है, तो linkages between the task and the activities. तो हमें linkage between task and activities हमें decide करना है और उसको map करना है, इकट्ठा लाना है, उसको जोड़ना है. Then to know to visualize the progress of activities on time scale through गैंट चार्ट. तो इसको हमको जो करना है, तो टू नो द विजुअलाइज द प्रोग्रेस ऑफ एक्टिविटीज, जो हमें जो हमारी एक्टिविटीज है, तो वो एक्टिविटीज का जो प्रोग्रेस चार्ट है, जो अप जो ग्रोथ चार्ट है, वो हमें उसके ऊपर हमें ध्यान देना है, उसका टाइम शेड्यूलिंग करना है, और टाइम शेड्यूलिंग करके वो चार्ट को हम मीट कर रहे हैं या नहीं, उसका टाइम शेड्यूल हम मीट कर रहे हैं या नहीं, उसके ऊपर हमें ध्यान देना है, उसके ऊपर हमें प्लानिंग करना है. देन अभी मैं फॉर एग्जाम्पल मैं बोलता हूँ कि नाउ दिस इज द रबी सीजन फॉर अस, सो अगेन वी आर इन टू सीड्स एंड दिस इज द रबी सीजन फॉर अस. सो ऑन डेली शेड्यूल, ऑन डेली बेसिस आवर मशीन कैपेसिटी इज 2 tons per hour, दैट इज वी कॉल इट एज अ 2 TPH, 2 tons per hour आउटपुट ऑफ प्रोसेस सीड, गुड सीड इज 2 tons per hour, मीन्स विद इन 8 hours माई मशीन शुड बी एबल टू गिव, और माई मशीन शुड बी एबल टू give the output of 16 tons, right? 2 tons per hour, 8 hours working hours. तो 16 टन मुझे मटेरियल आना चाहिए, तो वो 16 टन दो शिफ्ट में चलाता हूं तो 32 टन यानी 32 टन होना चाहिए. सो लेट अस फॉरगेट, सो वी विल गिव अ क्या फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ 10% प्लस माइनस करके भी अगर हमने सोच लिया, तो भी आई शुड गेट मिनिमम 28 to 29 tons आउटपुट इन 2 shifts. That is 16 hours. तो ये मुझे time scheduling करना है. मेरे पास अभी 30 truck wheat है जो मुझे कि इतने इतने दिनों में process करना है. So accordingly I should prepare the time chart.
accordingly I should prepare a time chart, and that time chart should be shared to all the concerns who are involved into this activity, right? तो उसका प्रोग्रेस, उसका विजुअलाइजेशन करना, उसका प्लानिंग बनाना, स्ट्रेटजी बनाना, इंप्लीमेंटेशन बनाना, कोई भी प्रोडक्ट प्रोडक्शन है उसके ऊपर हमने ध्यान देना. देन एक्सप्लेन द नेटवर्क एनालिसिस, जो हमारा नेटवर्क एनालिसिस है उसके उसको सब ये चीजों की, यानी सब मेरे टीम को कॉन्फिडेंस में लेके, भाई अपने को 30 ट्रक भीट है, हमें 15 दिन में प्रोसेस करना है, पैकिंग करके अपने को 3 स्टेट में डिस्ट्रीब्यूट करना है. तो एक्सप्लेन द नेटवर्क एंड नेटवर्क और उसका जो कंप्लीट अपना प्रोजेक्ट है उस प्रोजेक्शन से उसके बारे में अपने को डिस्कस करना है, और उसका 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 एनालिसिस, यानी कि कौन कौन से कंस्ट्रेंट आएंगे और कैसे वो टैकल करना है, कैसे आगे जाना है, उसके बारे में एनालिसिस करके डिस्कशन करना, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है. नो अबाउट द फल्कनसंस रूल फॉर एक्टिविटी ऑन आर्च नेटवर्क. ये फल्कनसंस बोल के एक थ्योरी है, जस्ट ये आई हैव टेकन दिस पॉइंट फ्रॉम वन ऑफ द मैनेजमेंट बुक विच आई एम रीडिंग. तो फल्कनसंस इज वन ऑफ द साइंटिस्ट एंड ही डेवलप, जैसे क्रिकेट में वो क्या डकवर्थ लुइस है, सो लाइक वाइज दैट, सो देर इज अ फल्कनसंस रूल. एंड सेम जैसे मैंने ऊपर ये किया कि प्लान थिंग जो है, तो प्लान थिंग के ऊपर हमें करके स्ट्रेटेजिकली प्लानिंग करके we have to on day to day basis we have to discuss on the goals and achievements, ki aaj ka goal kya tha and what is your achievement. Then make a network construction. So network construction yani ki chain system banana, ki bhai main baitha hu, main kal main kisi aur city mein hunga, kal parson main kisi aur country mein hunga, to us samay my bottom line networking should not disturb. So I should create a network jise hum network construction bolenge, networking bolenge, और इट्स अ कॉर्पोरेट कंस्ट्रक्शन, कॉर्पोरेट नेटवर्किंग और कॉर्पोरेट बिजनेस मॉड्यूल जिसे बोलते हैं. तो ऐसा करना सीख लेना चाहिए कि मैं अभी इफ आई डिस्कस अबाउट माय सेल्फ, तो अभी ठीक है, फॉरगेट अबाउट दिस लॉकडाउन, बट बिफोर लॉकडाउन आई यूज्ड टू ट्रैवल फॉर 4 मंथ्स आउटसाइड इंडिया फॉर इन अ ईयर. तो वो 4 महीने में मेरा बिजनेस हैम्पर नहीं होना चाहिए, या बिजनेस हैम्पर नहीं होगा, इसके बारे में I have to make a system and I have to take care of this. So उसके लिए मुझे क्या करना है, एक network system develop करना है, जो network system complete flowchart के अनुसार ही काम करेगा, complete flowchart है, complete SOP उसके अनुसार ही काम करेगा, and that will give you the output. Then human aspects in the project management. तो human aspects में के बारे में अगर बात किया जाए, तो द फर्स्ट पॉइंट इज अंडरस्टैंड द वेरियस रोल्स प्लेड बाय द प्रोजेक्ट मैनेजर एज अ डिसीजन मेकर, देन एंटरप्रेनर, देन चेंज एजेंट एंड मोटिवेटर. जो अलग अलग से अपने पास, जैसे मैंने बोला कि डिजिग्नेशन है, जैसे अलग अलग से हेड्स है, जैसे अलग अलग से लोग है, जो लोग अलग अलग से चेयर पे, अलग अलग से पोजिशन पे बैठे, सो वी शुड हैव डिजिग्नेटेड रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज फॉर ऑल दिस एम्प्लॉयज, ऑल दिस डिजिग्नेटेड पीपल. तो जो एम्प्लॉय है, जो मैनेजर, जो प्रोजेक्ट मैनेजर है, जो मैनेजर जनरल मैनेजर, उनको डिजिग्नेटेड रोल करके उनका रोल्स रिस्पॉन्सिबिलिटी हमें डेडिकेट करना है, उनको बताना है कि भाई ये चीजें आपको करना है. देन एंटरप्रेनर, बींग एंटरप्रेनर, वट कैपेसिटी और इन वट शुड बी माई रोल एंड वट इन इन टू विच डिसीजन, इन विच डिसीजन, इन वट टाइप ऑफ डिसीजन आई शुड टेक एंड इन विच डिसीजन आई शुड इन्वॉल्व, ये भी आपको डिसाइड करना है. इट डिपेंड्स ऑन प्रोजेक्ट, की माइक्रो प्रोजेक्ट है तो सभी चीजें आप खुद कर सकते हैं या इन्वॉल्व हो सकते हैं. मीडियम या स्मॉल प्रोजेक्ट है तो थोड़ा सा डेडिकेटेड करना पड़ेगा. मीडियम स्केल इंडस्ट्री में मैक्सिमम आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी दूसरे को हैंड ओवर करना पड़ेगा, और जब बड़ा प्रोजेक्ट आप क्रिएट करोगे, डेवलप करोगे, तो मेगा प्रोजेक्ट में तो यू कैन वर्क एज अ स्ट्रेटेजिक प्लेयर ओनली. देन एजेंट जो है, या एजेंसीज है, वो अपॉइंट करना, उनको भी डेडिकेशन, उनको भी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये करना, उनको मोटिवेट करना, ये भी सभी लोगों को, आइदर इट्स अ स्टाफ और इट्स एजेंसीज, तो एजेंसी को मोटिवेट करना है. तो ये सब चीजों के बारे में आपको जब प्रोजेक्ट मैनेजमेंट करोगे तो उसमें ध्यान देना पड़ेगा. नो अबाउट द वेरियस स्टेट्स ऑफ प्रोजेक्ट मैनेजर, इन विच ह्यूमन स्किल्स सच एज लीडरशिप, निगोशिएशंस, वर्सेबिलिटी, टाइम मैनेजमेंट आर इन्वॉल्व. तो जब आपका कोई भी प्रोजेक्ट मैनेजर होगा तो उसको ये सब चीजों के ऊपर ध्यान देना पड़ेगा, जैसे कि खुद की लीडरशिप है, फिर लीडरशिप से ज्यादा की निगोशिएशंस है. जब भी कोई प्रोजेक्ट खड़ा करने जाओगे या जो भी प्रोजेक्ट आप रनिंग कर रहे हो, तो उस समय आपको बहुत सारी चीजें होती है जहां पर आपको इवन अ सिंगल
पैसा निगोशिएशन विल इम्पैक्ट ऑन योर बिजनेस, 1 रुपी निगोशिएशन इट विल इम्पैक्ट ऑन योर बिजनेस. तो मैन पावर एम्प्लॉयमेंट के समय, जब हम एम्प्लॉयमेंट करेंगे उस समय सैलरी के बारे में जब निगोशिएशन होता है तो वो भी आपके प्रोजेक्ट के ऊपर इम्पैक्ट करेगा, वो भी आपका आपका प्रॉफिटेबिलिटी है या आपका ओवरहेड से उसको कम करेगा. देन वर्सेटिलिटी जो है, देन टाइम मैनेजमेंट है, ये सब चीजों के ऊपर जो प्रोजेक्ट मैनेजर है जो, या जब जब आप ओनर बोल के काम करोगे, जब आप कोई प्रोप्राइटरी कंसर्न अगर शुरू करते हो, प्रोप्राइटरी कंपनी शुरू करोगे, तो सो यू विल बी एक्ट एज अ ओनर एज वेल एज अ मैनेजर. तो उसको उस समय आपको ये सब चीजों के ऊपर ध्यान देना चाहिए. देन अंडरस्टैंड द हार्ड स्किल्स ऑफ द प्रोजेक्ट मैनेजर सच एज फाइनेंशियल स्किल एंड रिस्क मैनेजमेंट. तो आपको ये चीजों के ऊपर भी, जब जब आप खुद लीडर होगे, जब आप ओनर होगे, जब आप एम्प्लॉयर बोल के काम करोगे, जब आप एंटरप्रेनर बोल के काम करोगे, जब आप खुद प्रोजेक्ट एंटरप्रेनर एज वेल एज प्रोजेक्ट मैनेजमेंट मैनेजर बोल के काम करोगे, तो यू शुड हैव सच स्किल्स लाइक फाइनेंशियल स्किल, जैसे फाइनेंस मैनेजमेंट है, फाइनेंस अवेलेबिलिटी, ये फाइनेंस मैनेजमेंट करना डे टू डे बेसिस पर, वीकली बेसिस पर, मंथली बेसिस पर, एंड रिस्क मैनेजमेंट, जो कि ये प्रोजेक्ट में रिस्क क्या है, वो रिस्क कैसे टैकल कर सकते हैं, रिस्क कम से कम रिस्क पर कैसा प्रोजेक्ट रन करना, या रिस्क कम रिड्यूस डाउन करके कैसे प्रोजेक्ट रन करना, उसके बारे में भी आपको पता चलना चाहिए. देन एक्सप्लेन द मीनिंग्स एंड कॉन्सेप्ट ऑफ द चेंज मैनेजमेंट एंड हाउ बेस्ट टू रिड्यूस द नेगेटिव इम्पैक्ट ऑफ एनी चेंज इन द सोसाइटी. जैसे कि अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन में कोई सडन चेंज हो जाता है, कोई अगर मार्केटिंग, सपोज आई हैव अ मार्केटिंग टीम ऑफ अराउंड 30 पीपल्स एंड आई हैव चेंज माय जनरल मैनेजर मार्केटिंग, या मेरा वाइस प्रेसिडेंट मार्केटिंग है, वो अगर चेंज कर दिया, तो ही मे क्रिएट अ न्यूसेंस, ही मे क्रिएट अ नेगेटिव इम्पैक्ट विद इन द स्टाफ. तो उसको वो होने नहीं देना. तो इसलिए आपको क्या चीजें करनी चाहिए, उसके ऊपर कैसा कंट्रोल करना, वो चीजें आपको अवॉइड कर या टैकल करने के लिए, वो चीजें अवॉइड करने के लिए आपको क्या करना चाहिए. तो नेगेटिव इम्पैक्ट आपका मार्केट में भी नहीं जाना चाहिए, यानी जो आपके कस्टमर है उनके ऊपर, आपके स्टाफ के ऊपर भी नहीं जाना चाहिए, और आपका जो कंज्यूमर है या जो आपका एंड यूजर है, जो आपका डायरेक्ट कस्टमर है, एक तो इनडायरेक्ट कस्टमर होगा, दूसरा डायरेक्ट कस्टमर, उसके ऊपर भी इम्पैक्ट होना नहीं चाहिए. तो उसके ऊपर भी ध्यान देना है कि कोई कोई अगर बंदा, कोई अगर बैंक का कोई अगर मैनेजर है, अगर वो छोड़ के चला, वो बोलेगा ये साला ये क्या, कोई भी एक्स वाई जेड बैंक है, ये बैंक का कुछ नहीं यार, वो तो अभी बंद होने जा रहा है, लूटने जा रहे, ये बैंक बंद होगा, इसका ये होगा, उसमें उनमें ये फंड का प्रॉब्लम है, डायरेक्ट फ्रॉड है, ये है वो ऐसा किया. तो मेरा अगर अकाउंट है तो मैं नेक्स्ट डे मैं क्या करूंगा, वो बैंक में जाऊंगा, मेरा पूरा पैसा मैं निकाल के ले लूंगा. नहीं भाई, ये बैंक कुछ नहीं हो सकता, मुझे वो बंदे ने बोला है कि लेफ्ट द बैंक बिकॉज ऑफ दिस इश्यूज, और उसने मुझे बोला कि एक महीने में बैंक. तो ऐसे बहुत सारी चीजें, यानी कि जस्ट आई एम गिविंग यू फ्यू एग्जांपल्स जो आपको, सो दैट यू शुड अंडरस्टैंड ये इम्पैक्ट, चेंज मैनेजमेंट का इम्पैक्ट क्या होता है, या चेंज पोजीशन का इम्पैक्ट क्या हो सकता है. तो उस समय जो लीडरशिप है, जो द पर्सन हु इज हैविंग गुड लीडरशिप एज अ ओनर, सो ही शुड बी एबल टू कन्वे, ही शुड बी एबल टू कन्वे द मैसेज कि ये चीज, ये चीजों के कारण वी हैव मेड दिस चेंज, ये चीजों के कारण हमने ये बंदे को, ही लेफ्ट द ऑर्गेनाइजेशन और वी सैक्ड हिम और व्हाट एवर इट मे बी, ये चीजों के कारण हमने ये मैनेजमेंट का डिसीजन चेंज. बहुत बार ऐसे भी, नॉट ओनली लोग चले जाएंगे बट हम भी कुछ डिसीजन चेंज कर सकते. सडनली फॉर एग्जांपल, मैंने फ्रॉम 1st of October सपोज मैंने डिसीजन ले लिया कि नन ऑफ आवर स्टाफ इज अलाउड टू यूज द 4-wheeler कार. सो आपने, हम कंपनी ने गाड़ी दी बट वी आर नॉट अलाउइंग यू टू यूज द 4-wheeler कार. तो उसके पीछे मेरा, आई शुड गिव दिस मैसेज इन अ सॉफ्टन वे, लोगों को नेगेटिव इंपैक्ट नहीं जाना कि भाई नाउ इट्स अ कोरोना टाइम, सो आवर कंपनी इज रनिंग इन लॉसेस, सो वी आर अनेबल टू फुलफिल, वी आर अनेबल टू फेस द मनी फ्रॉम मार्केट, वी आर अनेबल टू फुलफिल योर डे टू डे रिक्वायरमेंट, एंड नाउ अ डेज योर सेल्स फिगर्स और योर कलेक्शन फिगर दोज आर नॉट अप टू द मार्क, सो टू बेटर टू कट डाउन, बेटर इट इज बेटर टू कट डाउन द रिकरिंग कॉस्ट. So instead of using 4-wheeler, you can use the public transport, or you can accompany 3-4 people, you can go together, or you can accompany to some other person, you can travel with him, and you can reduce down the cost of your vehicle. So that will ultimately, that will impact on your profits, profit of your region, profit of your state. So the profit center head should be communicated with such type of communication.
So this is the key for a management. This is the key for the owner. This is the key for the entrepreneur. So how to give the message to the staff, how to give the message to the customers, to the consumers, or to your vendors or whosoever he may be. So these are the basic things. So thank you very much. I have tried to explain the management skills. So how to handle a project, how to establish a project, and how to handle a project in the agriculture. So I have, being an agriculture entrepreneur, I try to give the example of agriculture. But this strategy shall be implemented. This strategy will be useful for all the entrepreneurs, all the projects. So see, though I have given the title of agriculture project management, but this strategy can be implemented to all. Thank you. Thanks a lot, guys. Thanks for hearing me. Thank you so much, Mr. Santosh. Oh, Doctor, excellent insight on the project management in agriculture and overall project. This applies to all the projects. These are the basic techniques, basic concepts if you do any business. Thank you very much for your excellent inputs. Now, the forum is open for question answer. So if any questions are there, please shoot. Thank you. Yeah, good evening, Santosh sir. Hello. Hello, doctor. Yeah, good evening, sir. Sir, I have 6 acres of land at Jalgaon. Okay. I attended your one of the section where you advised me for nursery to cultivate for nursery or ornamental plants like that. So can you focus on it? Or can we how this happen? Can you explain on it? So you want to go for the nursery at Jalgaon, so right? You have advised me. Okay. In one of your lectures. Okay. So there will be a nursery session tomorrow, which will be. Okay, separate session. Tell us, we have a separate session over the nursery. So that time you will come to know. So that nursery session is a complete, it's a idea about the nursery business as well as the, नर्सरी का हम कंप्लीट मॉड्यूल हम डिस्कस करने जा रहे विद द केस स्टडी सो 1 hour विल बी फॉर द कंप्लीट डिस्कशन डिटेल्स एंड 1 hour विल बी डेडिकेटेडली फॉर द केस स्टडी ओके सर थैंक यू ओके हेलो डॉक्टर संतोष एम आई ऑडिबल टू यू Yeah, please. This is Devidas here. Sir, this was a really good presentation right from start to end. You have explained all the flow in detail, okay? So, thank you very much for it. So, my question is that, since we are the budding entrepreneur, okay? Since you have already gone through those phases, so you could able to explain in detail all those things. Now, at our level, in fact, I am talking about my... So wherein we have not yet shortlisted our idea, okay? We do not know really what will be the nitty-gritty of those things, okay? So in that case, do you have such thing, a kind of a checklist, okay? So wherein these are the things one should go for it, okay? One should check so that I as an individual, I follow those things and follow those steps and accordingly I put forward my steps so that it will help me for to prepare a project report as well as to follow that entire process, right? So if it will be in Excel or something so that one can follow it and one can put details like that, right? Did you get my question? Yeah. So yes sir, so Devidas, so you guys are very fortunate. Means I have briefed my story. In 2007 I started a company and which went into big losses. So in 2007 means within 18 or 19 months I made with a losses of 42 lakhs rupees and I closed down that project, right? So you guys are very fortunate that now the team like Enten Expert is there
And you, we are very fortunate. We have a different, we have a team of expertise with us. And those are not only theoretical expertise, those are the practical expert peoples who are with us. Those are the entrepreneurs, successful entrepreneurs. They are running their business successfully, right? So after this session, after this complete EDP program, you can approach with a prospective or with a project. If there is any project in your mind, you can approach. We have a hand-holding so that you should not fall into the trouble. We have a complete hand-holding structure. So that was the principal motto. So not only to give you the lectures and to train you, but apart from that, what we think that you should come up. You should come up. You should step up. You should come forward. And you should let us know, ki, I'm interested in this project, so-and-so project. Or I wanted to enter into so-and-so classified area, just like agriculture ho, ya baki other koi areas ho. Wahan par mujhe kaam karna hai, ya usi area mein mujhe kaam karna hai. I am based at so-and-so location. I am holding so-and-so land. We will guide you. So what type of project should be established in your area, and how much benefit you will be getting from that project. So we all, Gavesar ho, ya main ho, ya aur bhi experts hai, jo bhi experts hai. So everybody has met with such an accident in the business. And after that accident, we learned many things. Now we want that, humne jo accident hamara hua hai business mein. So you should not meet with such type of accident. You should come up with a good thing. You should become a successful businessman. So that is the main motto of this intern expert EDP program. Yeah, doctor, let me add the question on the question what Devidas asked. Devidas, see, you were asking, is there any checklist? See, the checklist will be prepared based on your the project identification and project selection. Once you decide the project, then entire SOP is prepared, okay? And your complete project will go in a flow as per the SOP, okay? That is standard operating process. Start to finish, everything will be defined. Like Dr. Santosh said, our personal experiences, okay? What we have gone through. So we will definitely assist you to develop SOP, checklist, depends on the project, okay? So you got answers? Yes, sir. Yes, sir. In fact, thank you very much, Dr. Santosh, as well as Bhagwan, sir. Because this question was out of curiosity and out of the concern. Because there are main challenges with us is what, though we are willing to take a risk, but we are having finance is a challenge, okay? Then even though whatever the resources are available, if we'll put it, whether it will succeed or not, that also is another thought in our mind, okay? So since already Dr. Santosh has said that he has faced those losses, so probably we are not in that condition to bear those losses at this moment. So that was my main challenge which I wanted to raise the concern. So if you are saying so, then it is really good, sir. Yeah, great. Yes, sir. Thank you very much, sir. Sir, Vinod this side, I just want to add, actually this question was there in my mind, but then, you know, I guess Mr. Devidas says, put it forward. But you know, I really want to add one thing after this. Hi. After listening to the whole presentation. Huh? Hello. Yeah. After listening to the whole presentation, I want to add that yes, if a kind of the whatever participants we are, I feel. We have certain kind of, I am working in automobile, so I have certain knowledge. So some people who are working in some other field, they have certain, their own equities in their streams. I feel a checklist or a kind of, is required to zero down to a project. You know, I mean to say, Rather than you know, deciding on where to go, the initial things on the basis of somebody's SWOT analysis, like his own strength, one should actually be able to decide where to enter. I feel I'm not able to formulate my question properly, but then I am still not clear, because I feel
getting down or sorting down to a single business, what I want to do is really, really very difficult for a person, you know, from a green zone, a green zone in the sense where there is no thought process in the back of the mind. So something in that line, a kind of SWOT analysis or kind of one-to-one analysis will actually help people to recognize their interest or their zones where they can work. Vinod, see, I understood your question. See, as you rightly said, you are in automobile sector, right? Devidas is in the pharmacy. See, like myself, myself being in oil industry for almost 40 years, so I decided to start a business in oil sector. Dr. Santosh started, he is the agriculturalist, he started in agriculture. So, the expertise, what you have, so think on those lines, you know, always select a business, what you know better, because then your success is always is there, because it is your core competency. So, always think on developing the business concept based on your core competencies. So, you can definitely take all the challenges, you know, on technical side or everything. See, any business is based on the technicality. The balance of financial, marketing, you can hire. But the basic concept is your own, okay? So once you select your concept based on your expertise, definitely you will get success. This is what I would like to say. As far as a checklist is concerned, on business to business, when you before you start any business, yes, you have to prepare the checklist on the business concept. Like you are talking more automobile, Devidas is talking on the pharmacy. Each business have different parameters. Accordingly, checklist has to be prepared. Okay, and go as per the checklist. Okay, so these are the. So I hope you got answers. Right, I got it. Yeah, Kapil here. Sir, I just shared one screenshot on the on our EDP WhatsApp group. Sir, I told you earlier that I do work into an education company. I have franchise for that, and there we have a test called SciCat. So that SciCat test helps us to analyze and improve our attitude, patience. Then also it helps us to identify our traits. So based on that, what personality type you have, so that we can identify. So this is one what we do. This is an assessment. We share the recommendations on that. Correct. You are talking about the psychometric test, right? Right, sir. Correct. See, if you do this, that will give you a more insight whether whatever I am planning will have a proper selection, a proper decision or not. It gives some guidelines, right? So, better conduct the psychometric test since the technology is available before starting any business or any education. It helps in a lot of education as well as for the business person. Conduct this psychometric test and you will get some guidelines only, basic guidelines. So accordingly, you can prepare your strategy. So, are you willing to take 30 minutes a day all the participants? Hello? Yes, sir, definitely. Yeah, so please, one of the sessions will give you slight... you explain right. How it helps the business people this particular test, okay? Right, sir. Thank you. Hello, sir. Kadam Sahib, bola. Sheshrav Kadam Sahib. हाँ सर मला एक माझ्याकडे शेती आहे ना तर ती कमर्शियल ऍडव्हान्स फार्मिंगचा प्रकार काय किंवा कुठला प्रॉडक्ट केल्यामुळे आपल्याला फायदे होतील किंवा खात्रीशीर प्रॉफिट असलेला जो प्रॉडक्ट आहे
तर ते आपल्याला लावता येईल का, ते एक प्रश्न आहे. आणि कॅटल फीड जे आहे म्हणजे ॲनिमल हजबंडरीच्या माध्यमातून आपल्याला ते करता येईल का प्रकल्प, हे एक माझं हे आहे, विचार आहे. डॉक्टर संतोष प्लीज. कदम साहेब, ऍक्च्युली आता जस्ट म्हणजे तुम्हाला सांगतो की खूप सारे इंडस्ट्री करण्यासारखे आहेत आपले इथून पुढे. उद्यापासून पुढचे सेशन हे प्रत्येक केस स्टडी आहेत, तर तुम्हाला त्या प्रत्येक केस स्टडी, वन्स वी विल कम टू द कन्क्लुजन ऑफ दिस ऍग्रीकल्चर ईडीपी प्रोग्राम, दॅट टाइम वी विल कम टू द कन्क्लुजन. आणि त्याच्यानंतर तुम्ही स्वतःहून जर निर्णय घेतला तर तो योग्य राहील. पहिल्यांदा तर करण्यासारखे बिझनेस खूप असतात, परंतु तुम्हाला तुमच्याशी निगडीत, तुमच्या वातावरणाशी निगडीत, तुमच्या लोकेशनशी निगडीत कुठला चांगला बिझनेस आहे. तुम्हाला जसं आजचा सेशन संपल्यानंतर काही गोष्टी समजल्या, तसे उद्यापासूनचे सेशन हे कम्प्लीट प्रोजेक्ट आहेत, आणि प्रोजेक्ट नॉट ओनली प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट विथ केस स्टडी आहे. तर तुम्हाला पटकन तुम्हाला समजून येईल की हा प्रोजेक्ट माझ्या एरियामध्ये चांगल्या प्रकारे मी उभा करू शकतो आणि चालवू शकतो. हो सर, थँक्यू थँक्यू थँक्यू. हॅलो हॅलो, सर कॅन आय आस्क? या, दिस इज सविता हियर. थँक्यू डॉक्टर संतोष, इट वॉज वंडरफुल, बट आय वॉज जस्ट फेल दॅट एक मंथ का कोर्स हम दो घंटे में सीख गए. That was very great and very clarity and understanding also. I just have few questions. Process, project management and project selection. You said that we need to do technical marketing feasibility or financial feasibility. So as a beginner, how fair it to invest in those things? Because since it's technical, we are not capable of doing that. And if we really wanted to go at this time in the beginning stage, then how to go about it? Like we have to learn about this to do. What you suggest, whether we should take support of other technical expertise and invest in that, or we ourselves should learn and do it? For commercial feasibility. Yeah, please. Yeah. For commercial feasibility of the project. So there are some institutions who are doing this survey, and they are not charging much amount for doing the survey, and they are giving you the complete feasibility report. This is the first thing. Secondly, when you plan any of the project, so that time the chartered accountant is the person who will give you complete DPR. So he will write up or produce a DPR for you, so that DPR will give you clear cut understanding. This is the second thing. And about the technical aspect, so when you yourself or you have someone who is going to guide you for the technical aspect, that time only you will think to pick up the project which is related to the technology. Okay, matlab alag alag logon se contact karna padega, chota chota invest karna padega. That is, I got it. So second thing, aapne ye bhi bataya ki jab wo hum jo DPR likhenge, उसमें जो सप्लायर्स होंगे या जो भी लोगों के साथ हम काम करेंगे तो उनके कॉन्ट्रैक्ट्स होने चाहिए. वी हैव टू राइट इंफॉर्मेशन. सो नॉट कॉन्ट्रैक्ट, बट यू शुड बी वेल कैपेबल नो कि भाई मुझे ये रॉ मटेरियल लगने वाला है, एंड हियर इज द सप्लायर हु इज गोइंग टू फुलफिल माय रिक्वायरमेंट. यू डिड नॉट हैव टू गिव हिज नेम, बट यू शुड नो. ओके, जस्ट फॉर आवर नोइंग. ओके, सपोज फॉर एग्जांपल आई विल गिव यू द बेस्ट एग्जांपल. If you want to establish a nursery, it's a small project which you can develop, you can run run a nursery show at your own. Those are just look as a labor make up run kar sakte. But for erecting a nursery, for running this business, you need continuous supply of soil, you need continuous supply of cocopeat. So you should know the names of the supplier who will give you, because this is the basic need of that nursery industry. Okay, right. Sir, malumat hona chahiye humko us waqt. Aapne usko contact karna ki bhai mujhe saal bhar mein ek 10 truck mujhe mitti lagne wali hai, and you should be, are you able to supply? Yes. Okay.
Okay. Means your project should not, your project should not hamper with the availability of the raw material. Correct, right. So third question है, ये जो मेरे पास है, बहुत अलग अलग steps है, बहुत अलग अलग dimensions है ये पूरे project management में. So while planning, actually, since I work in an NGO, जब हम अपना project बनाते हैं, so we use that log frame analysis. एक टूल है जो हमारे पूरे प्रोजेक्ट को एक पेज में फ्रेम करता है. सो इन बिजनेस प्लान इज देयर एनी सच टूल दैट कैन बी यूज्ड व्हिच कैन बी गिव अ द होल प्लान बिजनेस प्लान इन वन ग्लांस, जैसे जो लॉग फ्रेम एनालिसिस हम लोग यूज करते उस तरीके से. इज देयर एनीथिंग लाइक दैट अवेलेबल? But are you using log frame analysis for all projects or it is dedicated for only for one project? It is different. It's tool is same. You can use, you can amend it as per the project. So, but in business plan, I had never seen anything like that. I'm just trying to understand, is there anything such tool used for making business plans? मुझे मैंने भी ऐसा टूल कहां पर देखा नहीं, बिकॉज हर एक प्रोजेक्ट के, हर एक कोई भी मैन्युफैक्चरिंग प्रोजेक्ट है या सर्विस इंडस्ट्री, उनके इनपुट बहुत अलग है, उनके रिक्वायरमेंट रिसोर्सेज बहुत अलग है. सो देयर आर मल्टीपल थिंग्स इन्वॉल्वड इनटू द इनटू दिस कंपनी और इनटू द इनटू एनी अदर प्रोजेक्ट, सो दैट कोई ऐसा टूल नहीं बना पाया या मैंने कहां पर अभी तक तो नहीं देखा कि एक सिंगल टूल है विच इज एप्लीकेबल फॉर ऑल प्रोजेक्ट्स. I think ये log frame I'll try to put it in that. मुझे लगता है कि वो बैठेगा उस frame में. और अगर वो I have, frankly speaking, I have never gone through this log frame tool. Yeah. But you can try or you can share the link. I'll try at my own. Yes. So yes. Gavai sir, yeah, Gavai sir may add a few more things. Savita ji. Yes, sir. For any business, if you want to start, कोई भी business शुरू करना है तो first आपको क्लैरिटी है कि ये बिजनेस शुरू करना है, राइट? सो वंस यू नो दैट, देन यू नो व्हाट इज रिक्वायर्ड टू स्टार्ट द बिजनेस. तो एक एक आइटम आप पेपर पे डालो, दैट इज योर फंडामेंटल. ओके, कोई भी सिस्टम और कोई भी लॉग और कोई प्रोग्राम इज वो डायरेक्शन के लिए होता है खाली, बट हाउएवर आपके दिमाग में जो कंसेप्ट है वो आप पेपर में डालो और वो रियलिटी है. ओके, फॉर एग्जांपल आपको एक मैन्युफैक्चर करना है एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट, उसकी कैपेसिटी डिजाइन करो, उसे डिजाइन कैपेसिटी के ऊपर फिर एंटायर इंफ्रास्ट्रक्चर इज डिपेंड्स, हाउ मच इन्वेस्टमेंट, लैंड कितनी चाहिए, मैन पावर कितनी लगेगी, फाइनेंशियल कितनी लगेगी. तो फर्स्ट इज योर डिजाइन. ओके, तो उसके ऊपर पूरा एंटायर प्रोजेक्ट इज डिपेंड. So is nothing, there is no ballpark any system available developing any business. But however, for such type of systems are available for project planning, project scheduling. Okay, yeah. When you start the manufacturing, then those tools can be utilized. Okay. It's clear, na? Yeah. Thank you so much. So any other question, please? It is almost 9 o'clock. So if you have any question, we have many sessions next 1 week. So you can keep on asking. So I think Dr. Santosh, almost 2.5-3 hours he is speaking continuously. So we should give him the rest, right, Doctor? So yes. This session is closed. And thank you very much, Dr. Santosh. And all the participants, really very thoughtful and very well presented today, which is applicable not only for agriculture, for all the industries, whatever business you need to start, this will help you. Okay, thank you, Doctor, and thank you, everyone, and good night. Thank you, sir. Good night. Thank you, sir. Good night. Good night, sir. Good night. Thank you. Both, thank you. Thank you. Thank you. Thank you.